Provide the link there. So our video is live now. Hello all, welcome to Indian Paranormal Society's first session, online session, that is on client counseling. How are you all doing? Very well, sir. Thank you. So indeed. Excellent, thank you. Welcome. Hi Nikhil. Your daughter is cute. Yeah. She is with us. Yeah. So today is 27 January 2013 at 7:25 p.m. We are going to start a session which is on counseling and coaching of clients. So I know we are all experienced meeting our clients and excuse me. Okay. Let the children finish their talk. Back in, sorry for the interruption. तो हम सब experience हैं, client से मिल चुके हैं हम कहीं ना कहीं investigation के दौरान या अपने काम के दौरान. अगर आप कोई software business करते हैं तो उसमें भी आपके clients होते होंगे. अगर कोई आप कहीं भी काम करते हो तो client से तो आप हमेशा मिलते होंगे every day, right? सुष्मिता and Sishi also is a journalist and he must be meeting his clients every day. Especially Rohit ji and Nikhil ji who are into IT field. And Rajesh ji to time se lagbhag mere khayal se wo har ghante baat karte hain. To inke paas hi phone aate hain mere jitne aate hain. To client aapki nazar mein kya hai? Main individually sabse ek karke janna chahunga. What is a client for you? Anshul, I will start from you. So for me, client is a project which I have to complete it properly. I have to deal with it properly. I have to understand all the problems, all the pros and all the cons, which I'm supposed to understand, and work it upon properly. For me, it's a project. All right. Very nice, Anshul. Nikhil ji, since you are so experienced in dealing with clients, so what is the client for you basically? I cannot hear you. Bhai sahab, mic aapka muted hai. Now you can hear me? Yeah. Yeah. Actually, I don't mute. I agree with Anshul what he said. And I'm with him. About this, I like to say that not everyone is running after the money to help the people. Our main motto is to serve the society for the better needs. And the main thing what I see in IPS is that most of these are research work. We are doing research and we are helping the people to give them proper direction. So clients, basically you can say that they are the people who are helping us to know better about them, and we have to do all the time new things over there. So for me, they are the part of our life to help them. Very nice. Shishi, I would like to learn from you, what kind of clients do you meet every day, not even paranormal field, but as a journalist, what kind of clients you meet every day, and do you read their psychology? Yeah, I couldn't get you. Hello. Shishi, a bit loud. Hello. Yeah, Shishi. Yeah, can you hear me? Yes. Yeah, I didn't get your question. You meet clients every day in your journalism field and as well as para. Right. Do you time? Do you?
Do you read a client's psychology when they come to you anytime? Yes, that is actually very important. Both in journalism as well as paranormal. When we say client, the client are actually opportunities. Let us term it very well as opportunities, right? For in journalism, they are an opportunity to grab something from the inside, like what is the news. The same thing is, you can apply the same principle in paranormal field also. I take them as an opportunity, of course, to research as well as an opportunity to know that what is the think process of this person. Because once I grab that opportunity, understanding what is this person thinking, what is his background, half the problem of his paranormal thing is solved all by itself. I know, acha, now this person is doing this. So of Okay. course, psychology is really important. Very nice, Shishir. I'll give a clap for you. Basically, client for us is a learning opportunity and opportunity for so many things. In the field of paranormal research, when a client comes to us, they are our learning opportunity because with every case, we learn something. With every client, we either learn about the human nature, we learn about the thought process, or we learn about the paranormal phenomena and its reality and its effect on human beings. So, IPS is an organization, we are what we are trying to do. We are just not into helping clients and we are just not into helping spirits. We are into something that is meant to study the human condition. Whatever research is done in this world is to benefit the humanity and improve the human condition. So, with every case, we learn the human more about human condition. We learn more about paranormal things, whether they're real. Are we going very close to the real paranormal phenomena, or we are moving far away from that? So every client is a learning opportunity for us. So, Nikhil ji, usually what kind of clients do you deal with? Are they do they have psychological issues, or they are genuine people with genuine paranormal problems, or assorted cases, mix of all? Your mic is on mute again, I believe. Sorry, a lot of sound is coming behind me. No issue. The cases, most of the cases which we are seeing is psychological cases. People believe in what they are thinking. And most of the things what we do is we do counseling. And with the counseling, when people is building their confidence, whether it is paranormal or whatever it is exists, they can reduce all the things which they are having. Psychologically, you cannot say tell the person that you say you are sick or you are psychological having you having psychological issues. But we have to guide them in such a way that they realize what they are doing wrong, and they need to as a dynamic way, they have to change their life way. Currently, whatever they are doing, what their belief system is there, that they have to change their belief system and they have to look on another directions in another way what they are doing. And I've seen that most of the people, when they go through the process of what they are telling them to do it, they do, and they themselves telling that, yeah, we are finding some changes in our life. And many times this psychology even work with us also in our day-to-day life. And we ourselves, we are creating our own psychologies to believe something. And the main thing is that how we learn, we modify it, looking in another way. So counseling is a part, I say, is a very good thing to deal with such cases. And I see most of the cases are dealt very well with the counseling. Very nice. Rohit, whenever you get a client or whenever you meet a client, can you tell me, do you screen the client properly throughout your case or throughout your investigation? Do you screen your client?
To be very frank, I don't screen the client. I screen the problem, and if the problem is genuine, I screen the solution. Very nice. Because it would just be a waste of our energy screening the client from birth till death. It would be better if we pinpoint to the exact problem and come down to the solution directly. That would help the client psychologically coming to a point that, yes, this person is not making me go around anywhere. He is directly coming down to the point and hitting it properly. Good. Very nice. So, as we all know, it is very important to screen a client. See, unlike Rohit ji, we are all not very psychic, or we are not all clairvoyant or sensitive. But we need not to be a clairvoyant or sensitive to understand the real problem. We can do it through, and we can do it by screening the clients. And screening of client never ends. You know, because we know that a person can have different problems, different issues of life, and which issue of their lives is affecting something into their life that is making them feel that they are being troubled by a spirit or a ghost. In so many cases, you will find that problem looks very genuine, as if there is a spirit or there is a entity trying to harm this client. But eventually, when you start investigating into the case and start dealing with it, you'll get to know there is a psychological problem with the client. So we need to screen the client every time, even when we are going to investigate, from our first meet to till the time when we solve the case. I'll tell you, give you an example. I got received a mail written in a very first class English, very English, and very decorated style. That means every word was like a rhyme, and you know, very hypnotic. I was very influenced and very impressed with that person who wrote that mail to me. Sab kuch maine mail mein padha. Last mein usne yehi likha ki my daughter and my son-in-law, they have problem because of the spirit living in my house. And वहाँ पे मुझे एक हल्की सी बात खट गई. जब हमारे पास क्लाइंट्स आते हैं, बहुत लोग होते हैं जो खुल के बोल नहीं सकते, और बहुत सारे क्लाइंट्स ऐसे आते हैं जो अपने लिए नहीं बल्कि दूसरे के लिए आते हैं. स्पेशली उसके उन केसेस में आपको हमेशा केयरफुल रहना पड़ेगा. कोई अपने भाई बहन दोस्त, दोस्त की बहन, किसी का भी अपने के खुद के अलावा दूसरे किसी का इलाज कराने अगर आ रहे हैं आपके पास या मिल रहे हैं, तो उसमें आपको बहुत फूक फूक के कदम रखना पड़ेगा. एक चीज हो सकता है, जो पैरानॉर्मल एक्टिविटी हो रही है दूसरों के साथ, वो हो सकता है ये जो बंदा आपके पास आया है उसके इम्प्लीमेंट किए हुए, क्योंकि वो सोच रहा है कि उसके साथ पैरानॉर्मल एक्टिविटी हो रही है इसलिए वो बोल रहा है. जैसे एक ओरिजिनल क्लाइंट आता आपके साथ कि मेरे साथ प्रॉब्लम हो रही है, वो केस थोड़ा जेन्युइन सा हो सकता है. बट हमेशा याद रखिए, जो कोई दूसरा तीसरा आदमी आता है किसी और के लिए काउंसलिंग या कोचिंग या इन्वेस्टिगेशन जो भी कराने के लिए, उसमें आपको थोड़ा की जरूरत है. क्योंकि विद माई एक्सपीरियंस आई हैव सीन कि मोस्ट ऑफ द केसेस, आई विल से 99% ऑफ द केसेस कम आउट टू बी एब्सोल्युटली नथिंग, वेस्ट ऑफ टाइम. वी आर इन अ सिचुएशन कि हमारे पास लोग बहुत हैं, केसेस बहुत हैं, और टाइम कम है. हम सबके पास कुछ ना कुछ काम है इसके अलावा भी, और टाइम कम होता है. तो हम ऐसे केसेस पे टाइम वेस्ट ना करें जो हमें लगता है कि इसका कोई फायदा नहीं होने वाला है, या फिर इससे हम क्लाइंट को हो सकता है थोड़ा सा आराम दे सके, लेकिन ये लॉन्ग टर्म में फायदा नहीं करने वाला है. अगर हमारे पास टाइम है, डेफिनेटली गो एंड एक्सेप्ट दिस केस बिकॉज एवरी केस इज अ लर्निंग अपॉर्चुनिटी. बट जहाँ पे टाइम वेस्ट की बात आपको लगती है, वो केस को आप साइड कर दीजिए. वैसे केसेस में आप यू कैन स्ट्रिक्टली से नो, स्पेशली जहाँ पर मेंटल हेल्थ इश्यू की बात आती है और साइकोलॉजिकल इश्यू की बात आती है. बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जैसे स्किज़ोफ्रेनिया हुआ, मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर हुआ, केमिकल इम्बैलेंस हुआ, या बाइपोलर डिजीज हुए. ऐसे केसेस में आप कुछ नहीं कर सकते. आप भगवान भी हो तो कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि साइकोलॉजिकल इशू है वो, और उनका जो केमिकल इम्बैलेंस है ब्रेन में वो चीज़ों को दिखा रहा है. उसमें आपकी काउंसलिंग काम नहीं आएगी, उसमें आपका इन्वेस्टिगेशन काम नहीं आएगा. अभी रिसेंटली केस एक था फरीदाबाद से, निखिल जी ने फॉरवर्ड किया था मुझे. मैं सबको बता रहा था कि वो लड़की पोजेस हो जाती थी गुरुजी से, और
सब कुछ मैंने करने की कोशिश की, वो ठीक भी हो गई उस समय। डर जाते ही फिर से उसको भूत ने पकड़ लिया और मुझे फोन करके उल्टी सीधी बात करने लगी। मैंने फिर जब मैं गया उसके घर पे, उसके बच्चों से बात की अलग अलग करके, इस पॉइंट पे मैं आऊंगा फिर दोबारा कैसे इंटरव्यू किया जाए क्लाइंट को। तो जब मैंने इंटरव्यू किया, काफी सारे टेक्निक्स होते हैं, तो उनके बच्चों से पता चला कि उसके घर में बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही थी। उसके हस्बैंड का मर्डर हुआ था और शक लोगों को यही था कि किसी औरत ने जहर देकर मारा है। अच्छा, जब इसके ऊपर रूजी पोजिस्ट होते थे, ये बोलती थी कि मैंने ही मारा पति को, मैंने ही मारा, ये उसे तंग करता। एनीवेज, मैंने जब पूछा कि आप किसी डॉक्टर के पास गए, तो उन्होंने छुपाने की कोशिश की। बाद में मैंने किसी तरह निकलवाया उनके मुंह से कि फलाना फलाना साइकोलॉजिस्ट है, उनसे इलाज चल रहा है और रोज 6,000 रुपये के इंजेक्शन पड़ रहा है। मैंने साइकोलॉजिस्ट से भी बात की तो पता चला मैडम को मल्टी पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है और केमिकल इम्बैलेंस है इनमें। उसकी वजह से ये 1 सेकंड नॉर्मल रहेंगी, 1 सेकंड में फिर इनके ऊपर बोझ चढ़ जाते हैं। तो ऐसे केसेस में आप कुछ नहीं कर सकते और मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल को लेना, मतलब यू आर चैलेंजिंग द लॉ। बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जिसमें एक काउंसलर और एक इन्वेस्टिगेटर ही कैनॉट टेक द केसेस। जिसमें से एक आपकी चाइल्ड मोलेस्टेशन की केस है, ऐसे कोई भी केसेस से आप दूर रहिए। एंड दूसरा आपका मेंटल हेल्थ इश्यूज है, जिन लोगों को साइकेट्रिस्ट से इलाज चल रहा है, ऑलरेडी चल रहा है। विदाउट द साइकेट्रिस्ट परमिशन वी कैनॉट टच द केस, बिकॉज फॉर फॉर साइकेट्रिस्ट, अगर आप खुद समझ सकते हैं कि अगर आप किसी का इलाज कर रहे हैं और दूसरा इन्वेस्टिगेटर घुस के उसमें अपने तरह की चीज बताने लगे, भले उसको मदद मिल रही है, आपको अच्छा नहीं लगेगा। इट्स प्रोफेशनल एंड आउट ऑफ एथिक्स। तो एथिक्स का ख्याल रखते हुए थोड़ा सा, अगर कोई डॉक्टर से इलाज करवा रहा है इन द करेंट फेज, तो उनसे आप यही बोलिए कि ठीक है, हम आपका इलाज करने को रेडी हैं, बट उस डॉक्टर से आप लिखवा के ले आइए कि आपकी ये दवाई छोड़ रही है, आपका कुछ कर रहे हैं, अगर अलाउ करता है तो हम करें लॉ। ये चीजें ध्यान में रखनी है हमें। तीसरी आती है क्लाइंट इंटरव्यू की बात। जब आप क्लाइंट से पहली बार मिलते हैं, यूजली जब फोन आता है तो आप जो पढ़ते हैं, आप मतलब वो एक जनरल इंसान, एक जो नॉर्मल इंसान होता है, उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है वो इस डर से आपको मेल करता है या फोन करता है कि आपको क्या लगेगा, आप क्या सोचेंगे। कई केसेस में आप देखेंगे कि कई केसेस में, क्योंकि सबसे पहले जब क्लाइंट आपसे इंटरेक्ट, तो उसके मन में होता है कि आप क्या सोचेंगे उसके बारे में। अगर वो कम बताएगा, जिस केसेस में जो वो बढ़ा चढ़ा के बताते हैं, तो उनके साइकोलॉजी यही होती है कि अगर वो उसने कम बताया तो आप समझेंगे बेकार प्रॉब्लम है, छोटी मोटी प्रॉब्लम है, छोड़ देंगे। तो हो सकता है बहुत केसेस में बढ़ा चढ़ा के बताया जाए तो आपको। और कुछ क्लाइंट्स होते हैं जिनके साथ प्रॉब्लम्स बहुत सारी हो रही हैं, लेकिन वो बहुत कम बताते हैं, सो यही सोचेंगे कि आप समझेंगे वो पागल है। तो क्लाइंट सबसे पहले हमारे पास आते हैं, दे वॉन्ट टू वेंट आउट जो भी इमोशंस दबा रखा है, जो भी पेन है उनका, जो दूसरे लोग नहीं सुन पा रहे हैं, वो आपसे बताना चाहते हैं थ्रू देयर वर्ड्स और थ्रू देयर टॉक्स। तो हमें उन चीजों में भी समझने की जरूरत है, वेरी फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम विद द मेल, जो मेल में लैंग्वेज यूज करता है क्लाइंट, जो फोन पे बातें यूज करता है, जो वर्ड्स यूज करता है, उन सारी चीजों से आप बहुत सारी चीजें आप स्क्रीन कर सकते हैं क्लाइंट के बारे में, उसकी साइकोलॉजी के बारे में, या फिर उसके नॉलेज के बारे में, या उसकी लाइफस्टाइल के बारे में। कई बार पैरानॉर्मल प्रॉब्लम्स लोगों की इसलिए इंक्रीज होती हैं क्योंकि उनकी लाइफस्टाइल सही नहीं है, उनके लाइफ में एक हारमनी नहीं है। हारमनी मतलब वो डिसऑर्गेनाइज्ड है बहुत तरह सारी चीजों से, और डिसऑर्गेनाइजेशन जो चीज है, अगर आप ऑर्गेनाइज नहीं है तो आप बहुत सारी प्रॉब्लम्स को अट्रैक्ट करते हैं। अगर आप ऑर्गेनाइज हैं तो आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं आ सकती, आपकी लाइफ हारमनी में रहेगी। और प्रॉब्लम वही चीज आपके हारमनी को डिस्टर्ब करे, सब कुछ अच्छा चल रहा है, उसमें कुछ छोटी सी चीज आ जाती है वो आपकी हारमोनी को डिस्टर्ब कर देती है। तो आप उनकी बातों से ये भी जान सकते हैं कि क्लाइंट हारमोनी में है कि नहीं, उनकी लाइफ हारमोनी में है या नहीं है। आदमी के साथ कुछ ना कुछ इशू होती है, लेकिन इशू होने के बाद भी जिनका, जिस आदमी का सेल्फ एस्टीम हेल्दी होता है, वो लोग अपनी लाइफ को हारमोनी में समझते हैं। सपोज निखिल जी के साथ भी बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आए, बट जनरली इफ यू सी लुक एट निखिल जी, द वे ही बिहेव्स एंड द वे ही कंडक्ट्स, यू विल फाइंड दैट हिज लाइफ इज इन हारमोनी। देयर कुड बी सेवरल इश्यूज विद हिम, बट ही लुक्स इन हारमोनी, हेल्दी एंड हैज अ सेल्फ एक्सेप्ट, हेल्दी सेल्फ एक्सेप्टेंस।
look at Rohit ji, same way. He is a gem, I'll say. But he keeps his life in harmony. He doesn't go very high, doesn't go very low. Same with Shishir and everyone else. But for disharmony, I'll consider an example of our own investigator. I guess I really hope he'll hear this and he'll get to learn from this. His life is sub-kuch-thi-hai, but he's oversensitive to his problems. Right? और उसी की वजह से वो दिक्कत में रहते हैं. वो चाहेगा तो एक दिन में सब कुछ ठीक कर सकता है, बट उसकी प्रॉब्लम यही होती है कि वो चीजों को बहुत ज्यादा सेंसिटिवली एंड इमोशनली अपने अंदर ले लेता है. उसे बस यही चाहिए टू हैव कंट्रोल ओवर हिमसेल्फ, ओवर हिज सेंसिटिविटी. जो इंसान अपने सेंसेस को कंट्रोल कर ले वो भगवान बन सकता है. आप सबने सुना होगा कहीं ना कहीं, गीता, वेद, कुरान, ये सब में. तो सेंसेस कंट्रोल हम 100% नहीं कर सकते हैं, बट फिर भी काफी हद तक कर सकते हैं. ओके, कमिंग बैक टू क्लाइंट्स अगेन. तो क्लाइंट आपको फोन करता है, चलाता है, बोलता है ये ऐसा है वैसा है. आपने एक पॉइंट स्क्रीन किया कि हाँ भाई, इस बंदे के साथ जेन्युइन प्रॉब्लम है, रियल प्रॉब्लम है, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, मेंटल प्रॉब्लम है, या झूठ मूठ का डरा हुआ, ये तो आप फर्स्ट कॉल में आप थोड़ा बहुत जान जाते हैं. उसके बाद क्लाइंट लैंग्वेज क्या यूज कर रहे हैं, क्या क्लाइंट आपको डिसेंट दिख रहा है, पढ़ा लिखा दिख रहा है, क्लाइंट का लाइफ स्टाइल क्या है. लाइफ स्टाइल सबसे बड़ी चीज होती है. क्लाइंट अगर ऐसे घर में रह रहा है जहाँ हर कोई भूत पे मानता है, तत्व मंत्र कर रहा है, और क्लाइंट को उसकी माँ रोज आके बोल रही है कि बेटा इस घर में भूत है, और कुछ दिनों बाद से उस क्लाइंट को भूत दिखने शुरू हो जाते हैं. एक केस आया था मेरे पास जिसमें एक लड़की दिल्ली की, शी वॉज गेटिंग रेप बाई अ स्पिरिट इन हर ओन हाउस. मैंने पूछा उससे कि आप अपने बारे में बताइए. जब वो मेरे ऑफिस आई थी तो उसने स्टार्ट किया, मेरा नाम ऐसा है, ऐसा ऐसा. एक पॉइंट पे मैंने उसे पकड़ा. उसने बोला कि 2 साल पहले मैं इस घर में शिफ्ट हुई और तब से ये सब चीजें हो रही. मैंने बोला कि शिफ्ट करने के बाद से प्रॉब्लम शुरू हुई या उसके बाद से धीरे धीरे होने शुरू हुई. तो उन्होंने बोला नहीं, शुरू में तो कुछ नहीं था, बट मम्मी को दिखना शुरू हो गया. मैंने उससे यही फिर पूछा कि आपकी मम्मी के साथ रिलेशनशिप अच्छा है या गंदा है. तो बोलती नहीं, मम्मी के साथ बनती नहीं है, मतलब मम्मी पापा के बीच रिलेशनशिप. तो उन दोनों का ठीक था, लेकिन इस घर में आने के बाद लड़ाई हो रही है. मतलब क्यों लड़ाई हो रही है? तो मम्मी को यह घर पसंद नहीं था. मम्मी को पुराना घर पसंद, जिसे पापा ने बेच के इस घर में आया था. मम्मी चाहती थी कि पुराने घर में वापस जाए. तो मैंने और बातें खुलवाई कि सबसे पहले भूत किसको दिखा था. मुझे पता था मेरी मम्मी को दिखा, बोला उसने मेरी मम्मी को दिखा. तो और बातें जानने की कोशिश की और क्या क्या हुआ. फिर मैंने पूछा कि आपका बीच में ब्रेकअप हुआ था. तो भी हाँ, उस समय आपकी मेंटल कंडीशन कैसी थी, इमोशनल कंडीशन. मैं पागल हो गई थी, ये हो गया था, मैंने एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स खाने शुरू कर दिए थे और आदत हो गई थी मुझे डिप्रेशन की दवाइयों की खाने की और ये सब चीज़ें. अच्छा, ये शुरू कैसे होने दौरान, इसमें आपको क्या लगता है, इस केस में क्या होगा? म्यूट निखिल जी, आपका माइक म्यूट क्वेश्चन. जो भी है, मेरे को लगता है कि इसमें साइकोलॉजी ज्यादा काम कर रही है. आदमी एक तरह से इल्यूजन में आना शुरू हो जाता है और अपना एक इल्यूजन फैक्टर क्रिएट, खुद ही खुद ब खुद अपने ही एक जाल में फंसता जाता है. बिल्कुल. तो इंसान का बिलीफ सिस्टम सब जानते हैं, बिलीफ सिस्टम ताकतवर चीज है कितनी है. मतलब एक ऐसा टूल है कि बिलीफ सिस्टम हमारी जिंदगी को चलाती है. उस लड़की का बिलीफ सिस्टम था कि इस घर में भूत है, क्योंकि उसकी माँ ने उसके दिमाग में भरा था इस घर में भूत है, और भूत माँ को भी तंग करता था. ऐसा लड़की का ब्रेकअप हुआ, इमोशनल स्ट्रेस, लड़की ने एंटी डिप्रेसेंट खाना शुरू किया, वो एक और चीज़ है, एडिक्शन. ये सब मिलके बिलीफ सिस्टम, थॉट, एक्शन एंड यू नो इनर ड्राइव जो है, इनर पैशन है किसी चीज़ को पाने का. उस लड़की के अंदर था इनर पैशन कि उस वो जो लड़का था जिससे ब्रेकअप हुआ था उसको पाने का. तो जो इनर डिजायर्स होते हैं वो भी अपने आप को मैनिफेस्ट करते हैं. आपके बिलीफ सिस्टम, आपके इंटेंशन और आपके बिहेवियर को मिला जुला के
कि आपके ऊपर मेरे टेस्ट करते हैं। बहुत सारे केसेस में जहाँ पे लड़कियों को लगता है कि उनके साथ स्पिरिट्स बदतमीजी कर रहे हैं या फिजिकल टच कर रहे हैं या फिजिकल काफी कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं, उन सारे केसेस में आप लगभग देखेंगे कि ये जो स्पिरिट है या नहीं है, ये जो भी है, इट इज अ प्रोडक्ट ऑफ देयर ओन फ्रस्ट्रेशन, देयर ओन डिजायर्स एंड देयर ओन बिलीफ सिस्टम। कुछ लोग सेंसिटिव होते हैं, कुछ लड़कियां काफी सेंसिटिव होती हैं साइकिक एंड दे कैन फील स्पिरिट्स, तो बहुत ज्यादा साइकिक होते हैं और देयर जस्ट लाइक अ लाइट जिस पे कीड़े अट्रैक्ट होते हैं रात में होगा, वो स्पिरिट्स भी वैसे अट्रैक्ट होते हैं बिकॉज दे ऑलवेज सीकिंग समवन हु कुड सी देम, हु कुड अंडरस्टैंड देम एंड अ पर्सन हु इज कनेक्टेड विद ह्यूमन बींग्स विद ह्यूमैनिटी बिकॉज दे वर ह्यूमन टू। तो स्पिरिट नेवर और दे वेरी लेस वॉन्ट टू डिस्टर्ब ह्यूमैनिटी, दे हैव सम पर्पस, दैट्स वाई दे कम। इवन वेन दे इन्फ्लुएंस और पोजेस एनी वन, दे डू इट फॉर अ रीजन, कुछ रीजन है। एक फ्री विल होती है लोगों की। आई डोंट नो रोहित जी विल एग्री विद मी और नॉट ऑन फ्री विल, बट देर इज अ फ्री विल फॉर एवरी वन एवरी लाइफ। खैर विल डिस्कस इट अबाउट इट लेटर। तो माइंड स्क्रीनिंग में आपको सबसे पहले चौथा चीज आता है वहां पे बेनिफिट। अगेन हम सबको बेनिफिट चाहिए। सो फोर्थ थिंग व्हिच कम्स इज टू रीड व्हाट बेनिफिट दे आर गेटिंग आउट ऑफ ऑल दीज, आउट ऑफ देयर प्रॉब्लम्स। ऑलवेज रिमेंबर दिस इज द फर्स्ट लॉ ऑफ नेचर, वी नेवर डू थिंग्स वी डोंट फाइंड बेनिफिट इन डूइंग, वी ओनली डू थिंग्स व्हिच वी सी डूइंग इज बेनिफिशियल। हमारी जो प्रॉब्लम्स भी होती हैं लाइफ में, हम उन प्रॉब्लम में तभी तक पड़े रहते हैं जब तक वो हमें बेनिफिट दे रही है। कोई जरूरी नहीं है कि आप बेनिफिट समझे, देयर इज ऑलवेज सेकंड बेनिफिट फॉर एवरीथिंग इन व्हाटएवर वी डू, अ सेकेंडरी बेनिफिट, अनकॉन्शियस बेनिफिट। सपोज आपकी किसी से लड़ाई हो रही है, आप उसको झगड़ा मार दिया और रिलेशनशिप टूट गया, वो पुराना रिलेशनशिप, और आप नहीं चाहते रिलेशनशिप बने तो रिलेशनशिप नहीं बनेगा बिकॉज दिस इज हाउ यू आर बेनिफिटिंग, कीपिंग आउट ऑफ दैट रिलेशनशिप। हर चीज के पीछे एक अच्छाई होती है, एवरीथिंग हैज अ गुड रीजन, ये सब कोई बोलता है और ये सच्चाई है। क्लाइंट के ऊपर जब भूल जाता है तो उसमें भी बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं बहुत लोगों को, जेन्युइन बेनिफिट नहीं दिखेगा शायद आपको। किसी के ऊपर कोई आदमी पोजेस हो जा रहा है, उसे लगता है कि ब्लैक मैजिक का शिकार है, उसके घर वालों को लगता है ब्लैक मैजिक कर दिया, किसी ने जादू टोना कर दिया है और वो पोजिशन में जा रहा है। पोजिशन वो इंसान तभी अलाउ करेगा जब उस पोजीशन से उसको बेनिफिट मिल रहा है। बेनिफिट क्या हो सकता है? हम अपने घर में किसी को तभी आने देंगे जब उस इंसान से बेनिफिट है, सेकेंडरी या प्राइमरी या एनी बेनिफिट, हमें अच्छा लगता है वो आए। तो अगर हमारे शरीर के अंदर जिसके ऊपर हमारा कंट्रोल रहता है, हमारा कब्जा रहता है, हम खुद एक स्पिरिट है और हमें हमारा एक अपने शरीर पे कब्जा है, हम दूसरों को तभी आने देंगे इसके अंदर जब हमें उससे बेनिफिट मिल रहा है, हमें अच्छा लग रहा है या अनकॉन्शियस बेनिफिट मिल रहा है। बहुत सारे पोजिशन केसेस में देखेंगे लोगों को एक स्पेशल अट्रैक्शन मिलता है, अटेंशन मिलता है लोगों से, अपने लोगों के बीच में एक चर्चा का विषय बना रहता है कि फलाने को तो भूत पकड़ता है, वो एक चर्चा का विषय बना रहता है। हर इंसान चाहता है वो स्पेशल रहे, खासकर अपने लोगों के बीच में, अपने लोगों के बीच में, और खासकर जिस इंसान की सेल्फ एस्टीम बहुत कम होती है, अपनी वैल्यू नहीं होती बहुत ज्यादा, उन इंसान को सबसे ज्यादा ये रहता है कि मैं स्पेशल बनूं, मैं स्पेशल हूँ, सबसे स्पेशल। अगर हेल्दी सेल्फ एस्टीम है तो यू कैन इवेल्यूएट योर सेल्फ कि आप क्या हैं, क्यों हैं और क्या है, कैसे हैं आप, जो हैं आप कैसे हैं और क्यों हैं। तो अगर आपके पास हेल्दी सेल्फ एस्टीम है तो आप समझेंगे कोई दूसरा भी हमें ललचा के हमारे ऊपर कब्जा करना चाहे तभी आप नहीं होने देंगे। आज तक मैं पोजेस नहीं हुआ, इनफैक्ट मैंने कितनी बार चैलेंज किया है जिन हो चाहे जो भी हो कि आप मुझे पोजेस करके दिखाइए, आई हैव नेवर बीन पोजेस, जस्ट बिकॉज आई कैन इवेल्युएट माई सेल्फ वॉट आई एम एंड वाई आई एम, आई एम अ प्रोडक्ट ऑफ माई ओन कॉन्शियसनेस, नो वन एल्स कैन कंट्रोल माई कॉन्शियसनेस बिकॉज दे आर माइंड एंड आई हैव पोजेस माई सेल्फ सो स्ट्रांगली दैट नथिंग कैन पोजेस मी। तो शैतान भूत ये सब लोगों को पोजेस क्यों करते हैं, उनको भी बेनिफिट मिलता है वो करने से।
काला जादू का चक्कर क्या है? तांत्रिक होता है, अगर स्पिरिट्स के थ्रू कर रहा है वो, तो स्पिरिट्स को बेनिफिट दिखाता है कि तुम करोगे तो तुम्हें मैं ये दूंगा वो दूंगा, वहां से ये मिले। और स्पिरिट भी उन्हीं के तरफ अट्रैक्ट होती हैं जो उनके जैसे हैं, जिनकी आदतें उनसे मिलती हैं, जिनका कुछ बहुत कुछ नेचर उस स्पिरिट से मिलता है। आप ऐसे इंसान को पसंद करेंगे जो आपके जैसा है, आपके जैसा जो नहीं है आप उसे दूर भागेंगे। हमेशा अपने लाइफ में देखा है, हम अपनी हरकतों से, अपनी सोच से, अपने बिहेवियर से एक एनर्जी सिग्नेचर इमिट करते हैं, और हम दूसरों के एनर्जी सिग्नेचर पढ़ते भी, इनकी एनर्जी सिग्नेचर हमसे मैच करती है, हमने पसंद करते हैं, और जिनकी एनर्जी सिग्नेचर हमसे एकदम अपोजिट है हमसे दूर भागते हैं। कई बार आप लोगों को भी लगा होगा कि कोई स्ट्रेंजर मिला फर्स्ट नजर में बहुत अच्छा लगने लगा, और कोई मिला जिसे देखते ही गुस्सा आ गया, मतलब मार दो फर्स्ट टाइम में, बल्कि कोई दुश्मनी कोई दोस्ती नहीं है। स्पिरिट्स दे कैन वेरी वेल रीड योर एनर्जी सिग्नेचर्स एंड दे कम्युनिकेट थ्रू योर एनर्जी सिग्नेचर्स। शरीर के अंदर घुस के बैठ जाती है एनर्जी सिग्नेचर इन टू योर, और दे ट्राई टू केसेस दे ट्राई टू इन्फ्लुएंस योर एनर्जी सिग्नेचर्स विद देयर एनर्जी सिग्नेचर। तो वी हैव टू कंट्रोल आवर सेल्व वेन वी टॉक टू क्लाइंट्स, स्पेशली वी शुड नॉट एमिट एनी एनर्जी सिग्नेचर दैट कैन रिपेल क्लाइंट अवे। वी हैव टू बी वेरी जेन्युइन, वी हैव टू लिसन अलॉट। कई बार हम बोलने लगते हैं ज्यादा, क्लाइंट जब आते हैं हमारे पास उनकी प्रॉब्लम कम समझते हैं, और हम खुद शुरू से लगते हैं, मेरे साथ भी शुरू शुरू में हुआ था, मैंने इस बात को समझा नहीं था, उनको शुरू से लगता था सजेशन दे। अब मेरे पास जब कोई कॉल आता है क्लाइंट का, तो मैं पहले आराम से उनको बोलने देता हूँ, बताइए प्रॉब्लम क्या है, वॉट एवर यू थिंक आई बिलीव यू, मैं यही बोलता हूँ आई ट्रस्ट यू आई बिलीव यू, मुझे पता है आप जो भी बोलेंगे आप सच बोलेंगे। क्लाइंट शुरू होता है धीरे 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 धीरे, आई मेक अ नोट ऑफ इट व्हेन आई टॉक टू द फोन, मैं पेन पेपर लेके बैठता हूँ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का नोट बनाता हूँ, फिर मैं क्लाइंट से बोलता हूँ ठीक है अब मैं चाहूंगा कि आपके साथ जो प्रॉब्लम हुई आप वहां से बताएं जब से वो स्टार्ट हुई। तो क्लाइंट फिर शुरू करता है कि ऐसा दिन था वैसा दिन था, मुझे ऐसा दिख गया वैसा दिख गया, ये हुआ वो हुआ। मैं बोलता हूँ वहां से नहीं, आपको याद है जब पहली बार आपने ऑपरेशन देखा था या पहली बार आपने काले जादू का पिटारा देखा था, उसके 1 घंटे पहले आप क्या कर रहे थे, किस सिचुएशन में थे? आई ट्राई टू कनेक्ट द माइंड टू द ओरिजिनल सिचुएशन। मेमोरी, ह्यूमन मेमोरी ऐसी चीज है कि वो चीजों को टुकड़े-टुकड़े स्टोर करती है। अगर मैं आपसे बोलूं कि आंख बंद करिए और इमेजिन कीजिए आपका घर बाहर से देखने में कैसा है, आप इतने साल से घर में रह रहे हैं, फिर जब आप आंख बंद इमेजिन करेंगे तो यू विल रिमेम्बर ओनली इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, इम्पोर्टेंट कलर्स, यू विल नॉट रिमेम्बर एवरीथिंग इन कंप्लीट डिटेल, बिकॉज आवर माइंड आवर मेमोरी हैज द कैपेबिलिटी टू स्टोर थिंग्स इन पार्ट्स। क्लाइंट के साथ जब भी ऐसा कुछ होता है, जब उनके साथ कुछ भी घटना हुई या उन्हें लगा वो पोजेस हो गए, तो वो भी चीज उनको टुकड़े टुकड़े में याद रहती है, दे विल नॉट हैव कंप्लीट डिटेल्स। टू गेट देम बैक इनटू द कंप्लीट डिटेल्स वी नीड टू यू नो टाइम ट्रेवल देम टू द सेम, फिर वो जो सिचुएशन हुई रहती है जो टुकड़े टुकड़े में होती है, जो लोग मिस कर चुके रहते हैं, जो अनकॉन्शियस माइंड में रहती है, इजिली रिकॉल नहीं हो पाती है, फिर वहां से वो बात शुरू होती है। एक्सक्यूज मी सर प्लीज। तो ऐसे ही होता है, तो उसको भी हम देखते हैं। जैसे क्लाइंट से पूछा हमने कि 1 घंटे पहले क्या हुआ था बताइए आप, तो क्लाइंट ने बोला हमें बर्तन धो रहा था, किचन में खड़ा था, ये मैंने पूछा कपड़े कौन से पहन रखे थे। आई आस्क एवरी थिंग दैट कैन कनेक्ट देम टू द पास्ट और द सिचुएशन विच ट्रिगर्ड द पैरानॉर्मल इवेंट सच। तो क्लाइंट बताना शुरू करता है, एंड दिस टाइम द क्लाइंट टेल्स यू इन अ वेरी डिफरेंट वे। अगर आप क्लाइंट से पूछेंगे बताओ भाई क्या हुआ, तो बोलेगा मेरे साथ भूत चढ़ गया और ये हो गया वो हो गया। आप पूछेंगे कब हुआ था, ऐसे उस दिन अमावस की रात में निकल रहा था गांव जा रहा था, ऐसे हो गया वैसे हो गया। अच्छा, ये एक सिचुएशन अलग होती है। जब आपसे पूछेंगे आपको जब गांव जा रहे थे उसके घंटे पहले आप क्या कर रहे थे, कौन से कपड़े पहने थे, आप क्या देखा था, तो क्लाइंट और क्लियरली बताता है चीजों को, और उसमें आपकी बहुत सारी बातें और डिफरेंट निकल के आती है। दूसरी चीज, जब क्लाइंट के घर में 3-4 लोग इन्वॉल्व हों और सबका इंटरव्यू लेना है, ऑब्वियसली
अगर क्लाइंट की फैमिली है आपके पास आ रही है कि मेरे फैमिली में ऐसा होता है वो होता है, उस केस में भी ट्राई इंटरव्यूइंग क्लाइंट सेपरेटली, बिकॉज एक आदमी की सोच दूसरे आदमी की सोच बन सकती है, एक आदमी दूसरे आदमी से इन्फ्लुएंस हो जाता है और वहां से आपको सच्चाई नहीं आएगी। वी आर फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेटर्स, फॉरेंसिक पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर, एंड वी आर साइंटिफिक। जो लोग बोलते हैं साइंस, ये जो पैरानॉर्मल साइंस है स्यूडो साइंस है, दे आर इडियट्स, दे डू नॉट नो अबाउट साइंस। दिस काइंड ऑफ साइंस इज कॉल्ड फॉरेंसिक साइंस बिकॉज वी मेंटेन अ चेन ऑफ कस्टडी ऑफ आवर इवन आवर एविडेंसेस, एविडेंस के हम चेन ऑफ कस्टडी मेंटेन करते हैं, एंड वी ट्राई टू डिसप्रूव थिंग्स। आवर मोटो इज टू डिसप्रूव थिंग्स, एंड इन द वे इफ यू फाइंड समथिंग व्हिच कैन नॉट बी एक्सप्लेन बाय साइंस इज पैरानॉर्मल फर्स्ट, इफ यू कैन एक्सप्लेन इट क्लियरली इट्स नॉट, इट्स नॉर्मल, इट्स नॉट पैरानॉर्मल। सो वी ट्राई टू डिसप्रूव थिंग्स फर्स्ट दैट दिस कुड नॉट बी पैरानॉर्मल because there are so so scientific, psychological or natural reason for this. ठीक है, in the process if anything happens, suppose हम बैठे हैं यहाँ पे अचानक से एक यहाँ पे operation दिख जाए, तो this is not scientific, so we cannot explain it by science, this is paranormal for us, but our main motto is to find the scientific reason. ठीक है, तो और scientific reason में भी अगर हमें कोई मान लीजिए operation, live operation भी दिखता है, holy grail भी दिख गया, तो we cannot call it paranormal, we can call it paranormally significant or paranormally compelling, but it's not paranormal because if we understand it, we have started understanding it, it is not paranormal, it is normal for us and we are trying to understand it. ठीक है, तो क्लाइंट को सबसे पहले आप क्लाइंट से जानने की कोशिश कीजिए विदाउट गिविंग योर जजमेंट और विदाउट गिविंग योर जो भी आपका आपकी सोच है. डोंट रीड, डोंट लेट द क्लाइंट रीड यू, रीड द क्लाइंट फर्स्ट, क्लाइंट के मन में क्या है. अगर आपने वहीं पे थोड़ा सा उनको बताना शुरू किया कि हाँ हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ऐसा है वैसा है, हाँ स्पिरिट है आपके घर में और ये है वो है, क्लाइंट ऑलरेडी डरे हुए हैं. आपको फर्स्ट टॉक में उन्हें डराने की जरूरत नहीं है, आपको ये बताने की जरूरत नहीं है कि आपके घर के साथ भूत वाली प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम. पहले सुनिए, सुन के एक नोट बनाइए, आफ्टर यू डन टॉकिंग एंड एवरीथिंग एक नोट बनाइए. नोट बना के आप जब वर्कआउट करेंगे पेन एंड पेपर के साथ कि क्लाइंट के साथ क्या हो रहा है, सीरीज ऑफ इवेंट्स, सीरीज ऑफ इवेंट्स को आप जब एनालाइज करेंगे तो आपको रीजन पता हो सकते हैं कि इसमें क्या सिचुएशन हो सकता है. प्ले स्मार्ट, प्ले लाइक अ सीबीआई एजेंट, कि इसमें क्या रीजन है क्लाइंट के पीछे. सपोज क्लाइंट बोलता है मैं सुबह उठता हूँ मुझे अंडे की बदबू आती है, सड़े हुए अंडे की, और वो बदबू मेरे साथ साथ ऑफिस जाती है, तो हमें हमेशा हर चीजों को सीधे पैरानॉर्मली कनेक्ट नहीं करना. हो सकता है उसके मुझे स्मेल आ रही है, कुछ भी नहीं थे. तो वी हैव टू वर्क आउट ऑन ऑल द फैक्ट्स, ऑल द स्टेप्स ऑफ क्या हो रहा है उनके साथ, और जो हमारा डिसीजन होगा द वे आई वांट पीपल टू इन्वेस्टिगेट. ठीक है, साइकिक पावर्स हैं, सब कुछ है, लेकिन एक होता है ना फॉरेंसिक वाले इन्वेस्टिगेट कैसे करते हैं, दे ट्राई टू फाइंड आउट एवरीथिंग, फिंगरप्रिंट से लेकर हर कुछ. हम फिंगरप्रिंट्स नहीं ले रहे हैं, बट फिंगरप्रिंट से भी कम नहीं ले रहे हैं, हम स्पिरिचुअल प्रिंट्स ले रहे हैं, मेंटल प्रिंट ले रहे हैं, साइकोलॉजिकल प्रिंट है, विद आवर ओन फंक्शन, विद आवर ओन स्टाइल. तो साइकोलॉजिकल प्रिंट कैसे लेंगे आप कि इंसान के साथ लाइफ में पास्ट क्या हुआ, पास्ट भी कई बार मायने रखता है आपके प्रेजेंट के लिए. पास्ट क्या हुआ, उससे पहले क्या हुआ, उससे पहले क्या हुआ, क्या हुआ हो सकता है, इस आदमी की सोच कैसी है, इस सोच के कारण आदमी आगे कहाँ तक जा सकता है. यू नो, आप जो भी आप सोच रहे हैं वो सोच आपके रजिस्टर हो रही है कहीं ना कहीं, और वही सोच आपका फ्यूचर बना रही है, जिसको हम यूनिवर्सल बुक ऑफ लाइफ बोलते हैं, वहां पर आपका एनर्जी सिग्नेचर स्टोर हो रहा है. एक एक सोच का एक एक किताब है आपकी, समझ लीजिए आप जो सोच रहे हैं वो भी रिकॉर्ड हो रहा है, और वही सोच आपको धीरे धीरे आगे ले जाएगी आपके डायरेक्शन में, जो भी डायरेक्शन आपके बनते रहे आपकी सोच ले जा रही है. क्लाइंट के साथ भी वैसे ही, पैरानॉर्मल प्रॉब्लम दूर होगी या नहीं होगी ये हमारे ऊपर डिपेंड नहीं करता है, हमें अपना काम करके निकल जाना है, लेकिन क्लाइंट उसको कितना अच्छी तरह से लेता है और कितना समझता है, कितनी उसकी सोच चेंज होती है वो हमें देखना है, हमें सोच चेंज करना है. आज हम चाहे तो भूत झाड़ के सकते से, लेकिन कल को जब हम नहीं रहेंगे, क्लाइंट अगर फिर से वही सारी चीजें सोचेगा तो फिर वापस आएगी. भूत हो, भूत के जाएंगे, मान लो असली भूत चला गया तो साइकोलॉजिकली क्लाइंट सोचना शुरू करेगा, तो इस बार उसको साइकोलॉजिकल भूत चढ़ेगा. तो हमारा काम से एक बार एक्सरसाइज करके खत्म नहीं होता है, हमारा काम है एक नतीजे पहुंचना, और उसके बाद भी अगर क्लाइंट को जिस टाइप की सर्विस चाहिए
हमारे साथ कौन कौन जुड़े हुए हैं? हमारे साथ साइकिक्स हैं, मीडियम्स हैं, हमारे साथ काउंसलर्स हैं, हमारे साथ जर्नलिस्ट हैं, या जो भी है, हर आदमी का अपना अपना एरिया है अपने फील्ड में। नेटवर्किंग प्लान किया है मैंने, इसलिए किया है क्योंकि कल हमारे साथ तांत्रिक हो सकता हो, हमारे साथ टैरो कार्ड रीडर हो, हमारे साथ जो भी है, जो भी इंटरेस्टेड है इस फील्ड में। तो जब हम हमारे इन्वेस्टिगेटर जाएंगे इन्वेस्टिगेट करने, जैसे पीपीआई हुए, पीपीआई जाएंगे टीम को एक इन्वेस्टिगेट करने, तो दे आर नॉट देयर टू हेल्प द क्लाइंट फर्स्ट ऑफ ऑल। मतलब पहले जाते ही, फर्स्ट डे से ही हेल्प नहीं करना है, हमें पहले इन्वेस्टिगेट करना है। इन्वेस्टिगेशन मतलब टू फाइंड आउट क्या है, साइंटिफिक, नेचुरल, साइकोलॉजिकल, स्पिरिचुअल। उसके लिए हम गैजेट्स क्यों यूज करते हैं? गैजेट्स हम इसलिए यूज नहीं करते हैं कि गैजेट की बत्ती जल गई तो भूत है। देयर कुड बी हंड्रेड्स ऑफ रीजन। K2 मीटर, पॉजिटिव कम्युनिकेशन के भी 100 रीजन हो सकते हैं। K2 मीटर वैसे अब मैं यूज करना छोड़ रहा हूँ, वी आर कॉलिंग फॉर मोर एडवांस्ड। K2 मीटर में जब लाइट जलती है, 3 लाइट, हमने बोला 3 लाइट, 2 3 लाइट जल गई, तो क्या जरूरी है इस तरह की 3 लाइट दे रही है? इट वुड बी अ चांस कि आपके जो रेडिएशन होते हैं उसके कारण ये हो रहा है। देयर कुड बी एनीथिंग। तो वी कैन नॉट बी वेरी श्योर कि व्हाट एवर वी आर गेटिंग एज एविडेंस ऑन आवर इक्विपमेंट्स इज स्पिरिट एंड घोस्ट। टू यूज आवर माइंड, टू यूज आवर लॉजिक बिहाइंड दिस, ठीक है, आई एम गेटिंग पॉजिटिव कम्युनिकेशन ऑन एवरीथिंग, फटाक से लाइट जली, पॉजिटिव कम्युनिकेशन हुई, लाइट बोल 3 लाइट आई, 2 लाइट बोल, 2 लाइट आई, घोस्ट मीटर जलने लगा, घोस्ट मीटर के काटे इधर से उधर होने लगे, पॉजिटिव आंसर मिलने लगे। लेकिन देयर ऑल्सो वी कैन नॉट बी वेरी श्योर, हाउ कैन यू प्रूव दैट दिस इज अ घोस्ट? बिकॉज देयर एग्जिस्ट हंड्रेड्स ऑफ साइंटिफिक रीजन बिहाइंड दैट, ठीक है, बट इक्विपमेंट्स हेल्प यू नो टू कम क्लोजर टू दिस केस कि सही में कुछ पैरानॉर्मल हो रहा है और बार बार हो रहा है। कई जगह होता है कि आप देखेंगे कि एक बार कम्युनिकेशन हुआ, दूसरी बार नहीं हो रहा है, या कई जगह होता है हर बार कम्युनिकेशन होता है, उसके भी बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। सबसे पहले जब आप जाते हैं इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो आपको एक बेस रीडिंग लेनी होती है। बेस रीडिंग में क्या करते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल गैजेट्स हैं उससे आप एक बेस रीडिंग लेते हैं कि बिफोर इन्वेस्टिगेशन कितना रीडिंग है। एक ईएमएफ है जैसे पूरे कितना है, 3 है 5 है 10 है जो भी, तो उसका आप एक चार्ट बनाते हैं, टेम्परेचर कितना है, K2 मीटर से कम्युनिकेट करके देखते हैं कि कहीं कुछ ऐसा तो नहीं आ रहा है। तो बेस रीडिंग एक हो गई जो आपको बताता है कि नॉर्मली ये क्या है। इन्वेस्टिगेशन पर जब आ जाते हैं तो हाउ डू यू स्टार्ट, डू यू स्टार्ट विद गैजेट्स और डू यू स्टार्ट विद योर ओन मेथड्स? ये डिपेंड करता है, कभी आप गैजेट से स्टार्ट कर सकते हैं, कभी कुछ कर सकते हैं। ईवीपीस, अभी तक का पैरानॉर्मल जो इन्वेस्टिगेशन होता है या आज तक होता हुआ पिछले 200 सालों से, उसमें सबसे जो सिग्निफिकेंट प्रूफ है या एविडेंस है पैरानॉर्मल के लिए वो ईवीपीस है, इलेक्ट्रॉनिक वॉइस फेनोमेना। और वही एक सिग्निफिकेंट एविडेंस है जो हमें बताती है कि हाँ पैरानॉर्मल चीजें होती हैं, वो है आवाज रिकॉर्ड होना। हमने क्वेश्चन पूछा का नाम क्या है, नाम रिकॉर्ड हो गया किसी का जो हमने सुना ही अपने कान से, या फिर कुछ ऐसा आंसर मिलना। और ये बहुत सारी एक हॉन्टेड जगह पे सबसे आसानी से आपको ईवीपी मिलेगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के छोड़ दीजिए फॉर टाइम बीइंग, ईवीपीज आर द मोस्ट सिग्निफिकेंट एविडेंस व्हिच यू नीड टू टेक एवरी टाइम। जस्ट आस्क क्वेश्चंस इन देयर एंड बी ह्यूमन, यू आर आल्सो देयर टू काउंसिल द स्पिरिट, यू आर नॉट देयर टू एक्सरसाइज द स्पिरिट और जस्ट शो ऑफ द स्पिरिट। यू आर देयर टू हेल्प योर क्लाइंट्स एंड यू आर देयर टू हेल्प स्पिरिट्स एज वेल। उनकी भी एक साइकोलॉजी होती है, उन्हें भी काउंसलिंग की जरूरत है, क्योंकि वो ह्यूमन बींग है, वो अगर किसी को नुकसान कर रहे हैं तो उसके पीछे भी एक रीजन है, उनका बेनिफिट है। अगर उनका बेनिफिट किसी और चीज में दिखाएंगे उनको काउंसिल करके या कोच करके, तो हम उनको भी हेल्प कर सकते हैं ताकि वो दोबारा वैसी हरकत नहीं करे किसी के साथ। नहीं तो ऐसे लालची इंसान होते हैं, लालची स्पिरिट होते हैं। आई एम कंसिडरिंग स्पिरिट एंड ह्यूमन बींग्स सेम थिंग। हम अगर जिंदगी में ऐसे हैं, लालची हैं, तो मरने के बाद भी लालची रहेंगे। तो लालच कम तभी होगी जब हमारा बेनिफिट किसी और चीज में मिले, लालच हमारा दूसरी चीज में चेंज होगी। इन्हें इंसानों को पकड़ लिया और उन्हीं के थ्रू अपना लालच पूरा कर रहा है। लाइफ इज बियॉन्ड योर डेथ, लाइफ इज बियॉन्ड दिस अर्थ। जो लाइफ आफ्टर डेथ होती है, आई वाज टोल्ड बाय माय गुरुजी कि बेटा द फर्स्ट 100 ईयर्स ऑफ लाइफ आर वेरी डिफिकल्ट, उसके बाद जो लाइफ है दैट इज लाइक हेवन। तो फर्स्ट 100 ईयर्स में हम जो बंधे हुए अपने शरीर से, ये हमारे लिए डिफिकल्ट है। लेकिन ये जो फेज है जिसमें आप ह्यूमन बीइंग बने हुए हैं, कॉन्शियसनेस समा रहे हैं, दिस इज अ टाइम टू फ्रेम योरसेल्फ, फ्रेम योरसेल्फ एज अ पर्सनालिटी,
विच विल ऑल्सो रिमेन आफ्टर योर फिजिकल डेथ. तो हमारी पर्सनैलिटी कैसी हो, अगर हम लालची पर्सनैलिटी हैं तो मरने के बाद भी लालची होंगे. तो लालच हमें जैसे स्पिरिट की लालच जो होती है वो इसलिए है क्योंकि उनकी पर्सनैलिटी ऐसी थी, या फिर अब कोई उनको मोटिवेट कर रहा है, वो भी उनको भी काउंसलिंग करना है, कोच करना है. तो अपने अपने मेथड होते हैं. रोहित जी एग्जोसिज्म टाइप्स कुछ करते हैं, निखिल जी भी वही ट्राई कर रहे हैं, चिन्मय आल्सो डज दैट, एंड अंशुल, सुष्मिता, शिशिर, दे आर मोर इनटू साइंटिफिक साइड और मोर इनटू इन्वेस्टिगेटिव साइड आल्सो. बट जो भी मेथड है आपका, आप जो भी करें, एग्जोसिज्म भी करें, तो मेक श्योर व्हाइल डूइंग एग्जोसिज्म यू कैन काउंसिल द स्पिरिट as well as the unconscious mind of the client, because जब कोई आदमी possessed होता है, घूम रहा होता है, उस समय उसका unconscious mind बोल रहा होता है, वो नहीं बोल रहा होता है. And remember always कि spirits जो है आपके unconscious mind को control करते हैं. Mind के बारे में जब मैं बोलूँगा, hypnosis जब मैं करता हूँ, उसका जो main मकसद है hypnotism का या hypnosis का, उसका ये होता है कि आपके conscious mind को silent कर दिया जाए और unconscious mind आपके suggestions के लिए खुल जाए. Hypnosis is a controlled daydreaming and you dream with your unconscious mind, not your conscious mind. So, hypnosis jab karte hain, aapka conscious mind is a gatekeeper of your unconscious mind. Kyunki unconscious mind ko andar jo bhi baat jaati hai, it accepts as a true case. Agar main hypnosis se aapko bolu aap bandar hain, aapke unconscious mind ne seedha suggestion dala aap bandar hain, to you will start behaving like a bandar. Because whatever it accepts, it takes. Spirits bhi wahi karti hain. उनके अनकॉन्शियस माइंड में सजेशन डालती हैं और ताकि वो जो भी बोले स्पिरिट उसको सही माने और वैसे ही बिहेव करे. मैं जो मेथड यूज करता हूँ एग्जोसिज्म के लिए, इट्स नॉट रिलीजियस एट ऑल, एंड आई नो प्लेंटी ऑफ थिंग्स टू यू नो रिलीजियसली टू एग्जोसाइज थिंग्स, बट नाउ आई यूज डिफरेंट साइकोलॉजी एंड अनकॉन्शियस माइंड. अनकॉन्शियस माइंड को स्पिरिट है. आपने देखा होगा एक चीज अपने केसेस में, जब किसी के ऊपर चढ़ता है, या तो वो इंसान बहुत ही वीक हो जाता है या तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो जाता है. पावरफुल केस में 4-5 आदमी पकड़ते हैं उसे, उसको आप कैसे साइलेंट कर सकते हैं और फिर आप उसे कंट्रोल कर सकें. बहुत लोग मंत्र यूज करते हैं, मंत्र और जो भी चीजें हैं, इट्स ऑल पार्ट ऑफ हिप्नोसिस एंड मेकिंग अदर पर्सन बिलीव दैट यू हैव सम पावर. आपके पास बहुत सारी पावर आ जाएगी, लेकिन जब तक आप बिलीव नहीं करोगे अपने अंदर, तब तक कोई दूसरा नहीं करेगा. और भले ही आपके अंदर पावर आ गई, अगर स्पिरिट को बिलीव नहीं है कि आपके अंदर पावर है, वो भी काम नहीं करेगा. तो हैव टू शो योर पावर, हैव टू शो दैट यू कैन रियली टैकल विद देम, यू कैन शो दैट यू आर नॉट अफ्रेड ऑफ देम. And you really have powers, and it will work for you. And a visual squash technique. What is that visual squash technique? Hypnosis mein ek term hai, NLP mein, neurolinguistic programming mein. It's called visual squash. कोई भी picture है, जैसे एक deck, जैसे replace को black and white and color picture को कर रहे हैं. सिस्टम बेनिफिट से मोर, जैसे या कोई जरूरी यूज वे ऑफ थॉट होता है, उनका सोचने का तरीका होता है. जैसे कोई क्लाइंट आया कि मुझे बहुत बीमार कर रखा है, मैं कोई काम नहीं कर पड़ा, रीफ्रेमिंग होता है, बहुत यूजफुल चीज है रीफ्रेमिंग. एक मिनट, रोहित इज टाइपिंग. Can you all hear me? Raise your hand if you can.
So we can hear you, but your voice is very much interrupting. Okay. Do not worry, it's being recorded. You can watch it after this session. Okay. Whatever you miss, you can also always listen to it because it's being recorded. So, Rohit, are you back? Yes, yes, I'm here only. I've just put off my video so that the bandwidth is a bit okay, okay. So, I was talking about reframing things. कोई आदमी बोलता है मैं बहुत बीमार हूँ या मैं घर पे बैठा हूँ कुछ काम नहीं कर पा रहा हूँ ये नहीं कर पा रहा हूँ मेरी नौकरी चली गई है तो सबसे पहले उनके दिमाग में शुरू से ही आपको रिफ्रेम करके एक पॉजिटिव सीड डालना है आपकी नौकरी चली गई है अच्छा घर पे बैठे हैं आप कितने लकी हैं आप क्लाइंट को लकी क्यों यार ना आपके पास इतना टाइम है कि अपने लाइफ में जो चाहे वो कर सकते हैं अभी नौकरी के पीछे क्यों भागे तो जब आप रिफ्रेम करते हैं क्लाइंट को एक क्लाइंट का एक रैपो बढ़ जाता है आपके साथ दूसरा उनको लगता है कि आदमी मेरी मदद करेगा ये आदमी सही है मेरे लिए क्योंकि ये मदद कर सकता है जैसे मेरे पास एक आदमी आया उसने मुझसे कहा कि दुनिया में मैंने जो भी किया है लाइफ में आज तक सब अनसक्सेसफुल रहा है मैं बहुत ही पिछड़ा हुआ इंसान हूँ बहुत ही अनसक्सेसफुल इंसान हूँ मैंने बोला कमाल की बात करते हैं कम से कम लाइफ में आपने एक चीज सक्सेसफुल ही किया है मतलब क्या आप सक्सेसफुल हो क्योंकि आपने एक चीज कम से कम सक्सेसफुल किया है जो भी किया है वो एक चीज ही सक्सेसफुल किया है आपने इसका मतलब आप सक्सेसफुल बनने की आपकी कैपेबिलिटी है तो उसने बोला क्या सक्सेसफुल किया मैंने बोले आपने अपने आपको अनसक्सेसफुल बनाने में सक्सेसफुल किया आपने आपको यू आर स्टिल सक्सेसफुल तो ऐसे रिफ्रेम करिए आप किसी को भी तो वहां से ही उनकी प्रॉब्लम सॉल्व होने लगती स्पिरिट आपको पकड़ा है ठीक है आपके साथ ये हो रहा है एक क्वेश्चन आप हमेशा पूछा कीजिए शायद हो सकता है क्लाइंट भड़क भी जाए इसमें लेकिन आप जानने की कोशिश कीजिए कि आपका क्या बेनिफिट हो रहा है इस प्रॉब्लम को लेकर हर प्रॉब्लम से कोई बेनिफिट इंसान का उस प्रॉब्लम में पड़ा हुआ है लंबे टाइम या तो उसको आदत लग गई है प्रॉब्लम की या फिर उस प्रॉब्लम से कुछ स्पेशल अटेंशन मिल रहा है या फिर उस प्रॉब्लम से उनको दूसरी ऐसी चीज मिल रही है जिससे उनको कुछ बेनिफिट हो रहा है थोड़ा बहुत तो ये कोई हमेशा पूछा कीजिए कि व्हाट बेनिफिट यू आर गेटिंग विद दिस प्रॉब्लम थोड़ा सटपटा सा लगता है उनको कि प्रॉब्लम में बेनिफिट की बात कर रहे हैं लेकिन है बेनिफिट है प्रॉब्लम वो सुनने की देरी है बस आई एम स्पेशल सिंड्रोम होता है कई लोगों के अंदर they want to feel special among their group because their self esteem is so low kyunki zindagi dusron ke comments se hi chalti hai dusron ne bola ki aap acha gaate hain to aap acha gaate hain dusron ne bola ki aap acha dikhte hain tabhi acha dikhte hain unko khud realization nahi hai apne bare mein to waise log dusron se bahut jaldi influence ho jate hain aur logo ke beech special banne ke liye wo kuch bhi kar sakte hain anything they can get themselves possessed they can really attract some real spirits because they unconsciously want it to happen because they want to feel special so that people talk about them or they want to feel empowered jis insaan ke jis insaan ko problem hoti hai log ke matlab unhe lagta hai ki unko value nahi mil rahi hai ya unke paas power nahi hai they always want to get empowered aur empowerment ke chakkar mein bahut kuch log bahut galat kaam kar dete hain kuch empowerment ke chakkar mein यू नो आप तंत्र विद्या करने लगते हैं या सेक्टरिज्म फॉलो कर लेते हैं तो एम्पावरमेंट बहुत जरूरी है हम अपने आप को एम्पावर कैसे करते हैं हमारा ढंग क्या है या पैरानॉर्मल प्रॉब्लम हमें एम्पावर कर रही है किसी भी तरीके से आदमी पोजेस होके पसंद लगता है क्या वो उसको एम्पावर कर रहा है तो बेनिफिट आप हर चीज में समझिए कि इंसान से बेनिफिट क्या है जेन्युइन प्रॉब्लम होती है लेकिन जेन्युइन प्रॉब्लम भी आप देखेंगे कुछ ना कुछ बेनिफिट है जिस दिन क्लाइंट ने उस बेनिफिट को छोड़कर किसी और बेनिफिट पे सोचना शुरू किया उसकी प्रॉब्लम मोस्ट ऑफ द केसेस में आराम से सॉल्व हो जाती है बिना किसी ज्यादा इफेक्ट के तो आप देखिए क्या एफर्ट आप लगा सकते हैं कि उनकी जो बेनिफिट है वो किसी और चीज से मिलने लगे अगर आपको लगता है कि क्लाइंट का सेल्फ एस्टीम बहुत लो है तो यू नीड टू कोच देम ऑन देयर सेल्फ एस्टीम दे नीड टू एक्सेप्ट देमसेल्फ जो भी मैं पीपीआई का कोर्स कराता हूँ उसमें मैं तीन चीजों पे बहुत जोर देता हूँ या फिर पैरानेक्सिस पे आप देखेंगे कि वहां पे भी तीन चीजों पे बहुत जोर दिया जाता है या वर्ल्ड के जितने अच्छे ऑर्गेनाइजेशंस हैं पैरानॉर्मल एजुकेशन के ऊपर वो तीन चीजों पे बहुत ज्यादा फोकस करते हैं दैट इज योर सेल्फ एस्टीम सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड एक्सेप्टेंस एंड रिस्पेक्ट ऑफ फ्री विल सेल्फ एक्सेप्टेंस अगर आपने अपने आप को एक्सेप्ट किया जैसे हैं वैसे ही तभी आप इम्प्रूव कर सकते हैं अदरवाइज देयर इज नो स्कोप टू इम्प्रूव
self-responsibility. We all are responsible for ourselves. We need not empower anyone else other than ourselves to feel special. बहुत लोग भगवान पे बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं, बहुत ज़्यादा, अपने से ज़्यादा, अपनी responsibility छोड़ देते हैं भगवान के ऊपर. But again, अगर हर काम भगवान करने लगे, हमारा जन्म लेने का फायदा है, फिर हमें टेंशन लेने की जरूरत क्या है, हर काम तो भगवान करेगा. तो भगवान को भी उनको अपने काम के रिस्पॉन्सिबल बनाइए, आप लोग अपने लिए रिस्पॉन्सिबल. एंड उसके बाद क्लाइंट जो आते हैं आपके पास, आपका मेन मोटो रहना चाहिए कि आप उनको भी ऐसा रिस्पॉन्सिबल बनाए कि आगे उनको कोई भी प्रॉब्लम अफेक्ट नहीं कर पाए. एनी क्वेश्चंस? No, all clear. हाँ जी रोहित जी. नहीं बिल्कुल ठीक है. There isn't any question till now. निखिल जी, शिशिर, सुष्मिता, any question? Not yet, sir. Not yet. Anything else you want to know about? Good, Gaurav. Everything very well. I don't think any question, अभी कोई question नहीं है. But this session is very nice. Yeah, thank you. And another thing I want to emphasize upon is filling up the forms. Forms क्यों जरूरी है ये मैं discuss कर चुका हूँ. जो client question है form है उससे हमें बहुत सारी चीजों को पता चलता है, different aspects of client's life and psychology और लोग क्या सोचते हैं और उनके घर में really क्या हो रहा है. तो कई बार हम client से form भरवाते हैं. कोई जरूरी नहीं क्लाइंट को फॉर्म करके भेजे, जब उनका कॉल आता है तो वी कैन रियली आस्क देम दोज क्वेश्चंस डायरेक्टली डिस्पाइट ऑफ आस्किंग अदर क्वेश्चंस. हम फॉर्म देके डायरेक्टली वो सब क्वेश्चन पूछ सकते हैं और जब आप फॉर्म पढ़ेंगे तो उसमें बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी. इससे टाइम कम लगेगा, दूसरा क्लाइंट से क्वेश्चन पूछना कम पड़ेगा और दूसरा हम कुछ क्वेश्चन मिस नहीं करेंगे जो हमारे इंपॉर्टेंट है. स्पेशली बहुत सारे केसेस में होता है जैसे प्रॉब्लम हो रही है, हम जाते हैं हमें पता नहीं चलता उस घर में कितने आदमी की डेथ हो चुकी है क्योंकि हम पूछना भूल गए थे. और बहुत सारी ऐसी छोटी मोटी चीज़ें जो हम यूजली हमारे दिमाग से मिस हो जाती हैं. तो जब हम लाइन क्वेश्चन है फॉर्म भरेंगे तो यूजली आप सारे डिटेल्स आप पा सकते हैं. यस रोहित जी, प्लीज गो अहेड. या व्हाट आई वाज थिंकिंग ओवर, जो हम ये फॉर्म देते हैं वी सेंड इट अक्रॉस एज अ पीडीएफ फॉर्म एंड उनको स्कैन करके भेजना पड़ता है. If we can digitalize it on our GRIP site or Indian Paranormal site, so every member can have a access under their login. They can view the cases as what they are. Yeah. और जो client है उनको एक manually भर के उसको scan करके send करने की एक loop कम हो जाएगा. नहीं, basically we also have online form जिसको scan नहीं करना पड़ता है. निखिल जी को पता है ये. ये अपने साइट में भी लगाने वाले थे, अभी फिलहाल इन्होंने पीडीएफ फॉर्म में दिया है. बट ही नोज अबाउट दैट फॉर्म एंड आई थिंक मोस्ट ऑफ आवर इन्वेस्टिगेटर्स हैव दैट लिंक, वीबली वाला लिंक ऑनलाइन फॉर्म का, जिसमें वो डायरेक्टली फॉर्म भर सकते हैं. ओके, या देखिए अंशुल, सो व्हाट वी कैन डू इज देयर इज एन ऑनलाइन वेबसाइट व्हिच कैन एडिट पीडीएफ फॉर्मेट व्हिच आई हैव बीन यूजिंग. वी कैन आल्सो प्रोवाइड द लिंक under the form that they can edit the form online only. Okay. And they can send the digital format to us. Nice. So Nikhil ji will look into that. I guess he's an IT expert administrating our websites, so he can better work on that. Aur uske alawa I also want to put up a live window. Jaise hamare mein se koi bhi online rahe, agar time rahe to site pe jaake ऑनलाइन हो सकता है, सो दैट अ क्लाइंट कैन टॉक फेस टू फेस थ्रू, अभी गूगल हैंगआउट वाला जैसे हम लोग बात कर रहे हैं वैसे लाइव इसका भी है सिस्टम. तो छोटा सा कोड पेस्ट करना होगा. तो निखिल जी आप देखिए जरा प्लीज. क्या यू कैन सेंड, एवरीवन कैन सेंड द सजेशंस टू मी, जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा उसको इंप्लीमेंट कर लेंगे. देयर आर मेनी आइडियाज जी, लाइक व्हाटएवर द क्वेश्चन और फॉर्म्स आर कमिंग. कल ही मैंने गौरव से बात किया था दैट वी विल बी यूजिंग वन फॉरवर्डिंग ईमेल आईडी एंड इफ एनीवन इज इंस्टेड ऑफ पुटिंग डिफरेंट डिफरेंट ईमेल आईडीज वी विल बी पुटिंग वन फॉरवर्डिंग ईमेल आईडी व्हिच गौरव हैज ऑलरेडी क्रिएटेड यस्टरडे एंड दैट मेल विल बी सेंड टू ऑल द रिस्पांसिबल पर्सन
to dealing with the cases and investigations. Secondly, we will be in future, we will be putting a ticketing system. So whatever is related, it will be done to the ticket systems, and a responsible person will be replying. And this will be seen by everyone who will be there watching this particular tickets. And there are some chat rooms which are available for one-to-one. But for that, we need some regular sessions, like who will be responsible, that who will be available at what time. Everyone need to coordinate on that, these issues. So once in a week, one person will be online, or many people will be online. We can help the people who are coming on our side. I think this will right. help us online very well. Very nice. And so one more I want to share everyone that there are three of our sites, Indian Paranormal Society, Grip Team, and India Hunted. It is good that we are having nearly 100 to 200 customers on each site every day. So there is a huge traffic which are regularly coming on us, and we need to okay, continue, Dara. Yeah, please go ahead, Nikesh. We do need to collect the feedback after the case, but you'll see most of the cases client don't turn back to give you feedback. But yes, jo genuine hote client, wo zarur feedback denge. Psychological case mein aapko feedback wapas nahi milega. You can try what you want. In a psychological case, the parent issue, you can definitely get feedback. We always do here early. Client को अभी तक contact में रहते हैं जो जो client रहते हैं कोई बात कर लेते हैं कैसा चल रहा है तो this is a good practice if we follow. Yes, definitely. We can have a client feedback posted. और काफी अच्छा रहेगा वो review के लिए तो उसका एक section बनाएंगे हम client feedback. Basically, I would like all my investigators and all our PPIs to maintain files. The form जो है starting from client questionnaire form to investigation form, jab investigation karte hain, to different forms are there for you jisme aap log kar sakte hain cheezon ko, client ke progress ko ya apne investigation ke progress ko, wo sari cheeze log rakh sakte hain for future documentation agar zarurat pade ki ha bhai humne is client ka kiya tha. Like a doctor, jo ek doctor ke paas jaate hain wo bhi aapki file maintain karta hai, to hum bhi jaise hum Delhi mein abhi file maintain karte hain har client ki jo bhi hamare paas aate hain, from client question form to investigation logs to everything. और लास्ट में उस फॉर्म पे साइन भी लेते हैं क्लाइंट से. या एनी क्वेश्चन अंशुल, एनी क्वेश्चंस? या अ सिंपल वन कमिंग फ्रॉम मी. जब हम किसी क्लाइंट के यहाँ से वी क्लियर द सेशंस, नाउ what are the precautionary measures that we can give it to clients so that they are not affected back? Okay. So that their belief system stays stable at the point from till where we have made it. Very interesting question, Rohit ji. Really appreciate. And ये बहुत जरूरी है कि जब हम बाहर आ रहे हैं investigation करके और खत्म करके, तो client को एक positive suggestion और positive यू नो वाइब्स देके जाने के लिए, ताकि ये चीजें दोबारा इफेक्ट नहीं करें. उन केसेस में आप सबसे पहले ये बता सकते हैं क्लाइंट को दैट यू आर अवेलेबल फॉर देम, यू आर नॉट वेरी फार फ्रॉम देम, सबसे पहली बात. दूसरा, उनको थोड़ा सा कोचिंग हर केस में जरूरी होता है. हर केस में थ्रू आउट द इन्वेस्टिगेशन यू आर ट्राइंग टू कोच द क्लाइंट. जब आप खत्म कर रहे हैं तो यू हैव टू कोच देम इन अ सच वे कि दे शुड यू नो उनका रिफ्रेम कीजिए. मैं रिफ्रेमिंग पे मैंने इसलिए जोर डाला था क्योंकि
इफ यू रिफ्रेम द क्लाइंट्स माइंड, जो चीज वो करते हैं उस चीजों को पॉजिटिव लेना शुरू करेंगे और वो डर खत्म हो जाता है. यू जस्ट नीड टू टेल देम कि आप जो हैं, आप एक इंडिविजुअल हैं. जब आप उनको एम्पावर कर देते हैं उनको अपने आप से, तो उन्हें समझाने की जरूरत है कि वो खुद अपने आप को कैसे एम्पावर करें. जिस चीज का बिलीफ सिस्टम है उससे एम्पावर करें, अपने आप को ताकतवर समझे, स्ट्रांग समझे और अपने ऊपर काबू ले, वो अपने आप को कंट्रोल कर पाए. तो आप जो भी एक्शन प्लान देना चाहते हैं क्लाइंट के लिए, दैट इज एक्सेप्टेड. एक्शन प्लान इज व्हाट विल क्लाइंट डू आफ्टर यू लीव. जैसे मैं अपने क्लाइंट्स को एक्शन प्लान देता हूँ कि रोज कम से कम एक हफ्ते तक रोज अपने बारे में 10 ऐसी चीज पता कीजिए, फाइंड आउट कीजिए जो आपको अपने लिए स्ट्रॉन्ग बनाती है. जैसे या फिर आप में जो टैलेंट है या जो आपकी पर्सनैलिटी को निखारती है, एनी 10 थिंग्स. अगर आप किसी से रैंडमली पूछिए कभी भी कि बताओ अपने बारे में 10 खूबी बताओ, तो आदमी सोचने लगेगा पहले 10 खूबी. मैं हमेशा चाहता हूँ क्लाइंट अपने आप में इतना डूब जाए या अपने को एक्सप्लोर करने में कि दूसरी चीज वैल्यू ना रखें. तो एक एक्शन प्लान यही कहूँ कि आप अपने बारे में रोज 7 चीजें या 10 चीजें लिखेंगे अगले 7 दिन तक, और रोज 2 चीज और ऐड करेंगे नहीं, और ये कोशिश करें कि आप 2 मिनट के अंदर ये चीजें लिख लें. फिर से स्टार्ट कीजिए, लिखिए. तो 7 दिन तक आपको फॉलो करना है. अगर आप फॉलो करेंगे तो आप हेल्दी रहेंगे और आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी. 7 दिन बाद क्लाइंट को का जो नजरिया है अपने प्रति थोड़ा सा चेंज होता है. दे स्टार्ट टेकिंग देमसेल्व्स नॉट वेरी सीरियसली बट इन अ पॉजिटिव साइड. When you are on a positive side of life, na, then no problem can affect you very closely or very easily. So, aap positivity ki taraf badhiye, negativity aap bahut jaldi accept nahi karenge. And if anyone feels very sensitive about something that is getting affected with negative energies, jo bhi destructive energy hai, wo insaan bhi agar positive energy ko apni aur attract kare kisi wajah se, about himself or herself, he will never attract any negative spirit. You just need to be positive about yourself, your own personality. Aur ek aur main cheez bolna chahta hu sabse, because we have started working on India Wanted magazine. Shishir will edit it, design it. Aur sabko ye apne article bhej sakte hain. Shishir ko aaj main khud article bhejunga jo maine already taiyar kiye hue the. And aapke paas kuch bhi ho share karne ke liye, because this magazine, and we are expecting not less than 25,000 people on the first launch. So, sabko apne aise article bheji jo logo ke liye beneficial ho, because this is a first of its kind magazine in India, jisme paranormal cheezon ko scientifically present kiya ja raha hai aur kafi logical way mein. Hum koi bhi andhvishwas nahi phailayenge isse, but logo ko logically batayenge ki cheeze kya hai aur kaise. What are the new gadgets we are looking into? The new gadgets we're looking into are pyramids, and I guess Shishir has already ordered for one new gadget. Yeah. That is what, paranoid or what? Periscope. Pyramid. Okay. There are pyramid, there are different kind of VZ boards that we are going to use. The planet has a sensor, which also gives you kiska kitna pressure, per paranormal pressure hai ki nahi hai. So ye sari cheez hai. Jo bhi latest development ho rahi hai, basically I'm talking with the gadget manufacturer in Australia. June mein Australia ja raha hu main khud ek show ke liye, uske baad I'll start working on it. By the way, did I tell you guys there's a good news that IPS is going to get international? I've signed for an Australian show. And have you heard about Ghost Hunter International? Okay, Sushmita, you can watch this session later on YouTube. Have a great night. Bye-bye. Bye, Sushmita ji. So, night, ma'am. When is the party, Gaurav? Very soon when we meet. And I guess once in Bombay, I'm trying to arrange a workshop for Rohit and Chinmay. Mm-hmm. And everyone is invited there to join that. So let me see what we plan. Most probably second week of February will do it. And when are you free for this Ranchi wala thing? Ranchi we can do sometime first. Now you're planning. Week of Feb. I can make myself available.
anytime you decide for a fixed thing, we decide to low like especially on weekends, then I'll come there. That's not a issue. सबसे एक बार discuss कर लो कौन का free है, because we need everyone to be there. So, go ahead, Anshul. So many times ऐसा होता है कि client को बस ये सुनना है कि हाँ मेरे घर में भूत है और मैं कुछ करके उसको मैं हटा दूँगा. तो मैंने जैसे बोला कि you have all the rights to reject cases. कोई जरूरी नहीं है कि तुम हर केस को पकड़ के चलो. क्लाइंट ने फोन कर दिया तो करना ही करना. राइट्स टू रिजेक्ट केसेस, मैंने बोला बेनिफिट पहचानो. इफ यू थिंक उनका बेनिफिट है कि तुम्हारे इन्वेस्टिगेशन से उन्हें स्पेशल अटेंशन मिल जाएगा लोगों के बीच में, या फिर कोई बहुत फायदा हो रहा है. जैसे यूएस जैसी जगहों में पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन का क्रेज क्यों बढ़ा? अभी हर गली में वहां पे इन्वेस्टिगेटर्स हैं. इसलिए है क्योंकि जब हॉन्टिंग की चीजें शुरू हुई, मेरे जैसे कुछ लोग आए वहां पे शुरू किया उन्होंने, तो जहां भी जाके बोलते थे, जैसे कोई होटल है बोल देते हॉन्टेड, इन्वेस्टिगेट किया, उसके बाद उस होटल का बिजनेस बहुत बढ़ जाता था. लोग देखने आते थे वहां कैसा हॉन्टेड है, क्या होता है. इंडिया में वो सीन धीरे धीरे वापस आने वाला है, मुझे पता है. लोग जानबूझ के बोलेंगे हॉन्टेड है. जो लोग विश्वास नहीं करते हैं कल को अपनी प्रॉपर्टी को जानबूझ हॉन्टेड बताएंगे, क्योंकि प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ जाएगी और लोग वहां पे सोचेंगे कि हाँ लोग आएंगे. जो घोस्ट को स्टार्ट किया है उसे कई सिमेट्री वाले हमारे पास आए, जो लोगों को घुसने देते हैं कि हम क्या करें, हमारे हॉन्टिंग है. तो लोगों की साइकोलॉजी यही है, जिस चीज से बेनिफिट मिले उसमें घुसो. बताना चाहते मेरे घर में भूत है, हो सकता है किसी को घर खाली करने के लिए बोलना चाहे. ऐसे काफी डीलर्स लोग आते हैं कि घर खाली करवा दो, उसमें बोल दो भूत है, ऐसे कुछ हल्ला फैला दो, लोग घर खाली कर देंगे या सस्ते में प्रॉपर्टी बेच देंगे, वॉट एवर. तो वी नीड टू यू नो अपना दिमाग यूज करने की जरूरत है, अपना ओन डिस्कशन यूज करने की जरूरत है, क्योंकि कई बार लोग इसलिए नाटक करते हैं कि वो तुम्हें फंसाना चाहते हैं, तुम्हें डिमीन करना चाहते हैं. कई बार रैशनलिस्ट लोग, इंडिया में बहुत ज्यादा रैशनलिस्ट लोग हैं. I'll tell you, there are 1,50,000 members in Rationalism Society of India. 1.5 lakh. 1.5 lakh लोग में से किसी को भी आ गया कि Indian Paranormal Society हमसे टक्कर ले रहा है, और इनको हम बताते हैं, फोन किया क्लाइंट बन के, भाई साहब मेरे घर में भूत है, ऐसा वैसे हो रहा है, तुमने गया इन्वेस्टिगेट किया, बोल दिया हाँ भूत है, फिर उन्होंने तुम्हारा बाजा बजा दिया, हाँ भाई देखो झूठ बोलते हैं ये. तो वी नीड टू बी वेरी केयरफुल वाइल सेलेक्टिंग केसेस. तुम कोर्स में पढ़ोगे तो इवन शिशिर आपने पैरानेक्सस के कोर्स में पढ़ा होगा कि कौन से केस एक्सेप्टेबल हैं और कौन से नहीं है. हाँ, हमारे लिए हमें कौन से केस एक्सेप्ट करने चाहिए, कौन से नहीं करने चाहिए. जहां भी तुम्हें लगे कि यहाँ पे भाई कुछ चक्कर है, बेटर उससे दूर रहो. वो जो रांची वाला गेट टुगेदर का था वो सेकंड वीक के बाद हम लोग कभी भी कर सकते हैं. हाँ ठीक है, कभी भी, एनी डे, एवरीबॉडी एग्रीज? यस, या सी जिसका भी नाम है फर्स्ट नेम आफ्टर उसके बाद है @griptimrotoaji मोस्टली. निखिल @griptimrotoaji, रोहित @griptimrotoaji, शिशिर का है ही, अंशुल चिन्मय, सबका वही फर्स्ट नेम एंड @griptimrotoaji, दिस इज देयर आईडीज. गौरव जी, it's on the discussion that we had last time. क्या हम एक बार लीचर एंटीना ट्राई कर सकते हैं इन आवर इन्वेस्टिगेशन? बिल्कुल, हमें देखिए, we are not bounded with a particular thing. हमें ऐसा नहीं है कि हम MSA EMF मीटर ही यूज करना है या जो करना है. Whatever it takes and wherever it takes to find reality about paranormal, we'll do it. अंशुल गया था कब्रिस्तान हमारे साथ, एक फोटो भी उसके निकाली थी मैंने, कब्र में खुदे हुए कब्र में लेट गया था जाके, जहाँ पे मुर्दा लेटने वाला था. तो मिट्टी नहीं डाली? हाँ मिट्टी मैंने सोचा डाल दूँ, लेकिन मुर्दा नाराज हो जाता. जगह तो गंदी की, मिट्टी भी कर दी. तो लाइक डिट बिकॉज वी वांट टू नो द रियलिटी एंड वी वांट टू नो मोर अबाउट इट. तो हमें जो भी चीज क्लोज ले जाए, जो भी हो, I never stop anyone from doing anything. But यही हो कि वो चीज हमें psychological patient ना बना दे. Very हम किसी चीज़ नहीं, मैंने सोचा कि एक बार मैं जरा try करूँ, but लेकिन मैंने सोचा एक बार आपसे पूछ लूँ, क्योंकि लीचर एंटीना से we actually can measure the pressure actually which is happening around. So that should help us in some way.
or other. Yeah, definitely, definitely. So can you please repeat the name, sir? Leecher, L-E-C-H-E-R. Okay. What does it do, sir? It actually measures the geopathic stress, jo energies aate hain. और नॉर्मल जैसे हमारे ईएमएफ है, ईएमएफ से अपने को पता चलता है कि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी फ्लक्चुएशन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक. लीचर एंटीना से पता चलता है कि उसकी एक्चुअली वेट या फोर्स कितनी है. ओके सर. तो उससे उसका पावर पता चलती है कि एक्चुअली किस क्वांटिटी में इस जगह पे मौजूद है. Thank you, sir. Thanks a lot, sir. Quite informative. So, is it the gadget, sir? It's a gadget. Yes, it is a gadget. And India mein America se launch ho gaya na? India mein banaya hai isse, banaya hai isko. India mein aa gaya hai ye. To kafi achhi cheez hai. Ye Nikhil ji is pe dekh sakte hai kyunki Pune mein ek institute hai known as Vastu World. Who are the first to introduce leecher antenna in Vastu consultancy. Very nice. So, Nikhil ji, zara dekh sakte hain, actually, you can visit their office and see actually what this is. Gadgets ke upar main yahi bol aapka kaam aasan kar raha hai. Take it. Hum to yahan pe khud experiment karte rehte hain, naye gadget banate hain. Ek gadget hamare Rajesh ji banaya hai, congratulations Rajesh ji. Isko hum woes test sensor bolte hain. Ek छोटा सेंसर है जिसमें आप कर सकते हैं उसको कहीं भी. यू कैन आस्क स्पिरिट टू टच इट. अगर स्पिरिट टच करती है उसको तो ब्लू. तो हम खुद एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं बहुत सारी चीजों से. और गैजेट्स तो ऐसी चीजें है रुकने का नाम नहीं है उसका. साइंस प्रोग्रेस करती रहती है एंड काफी सारी चीजें हैं. इवन डाउजिंग रॉड्स ऐसे से आ गए हैं आजकल. डिजिटल डाउजिंग रॉड्स जो हाथ में आप लेके डाउज कर रहे हैं अगर, तो पहले ये भी बता देगा आपका कि आपका इडियो मोटर इफेक्ट से हिल रहा है आपकी बॉडी के कारण या सही में कुछ पैरानॉर्मल प्रेशर है. तो बहुत सारी चीजों का डेवलपमेंट हो रहा है. तो गो अहेड विद एनीथिंग व्हिच ब्रिंग्स यू क्लोजर. यू कैन नॉट हियर मी शिशिर. आवाज नहीं आ रही शिशिर जी को. Is looking a little sleepy. Is this mute mein to nahi hai? Anshul, awaaz aa rahi hai? Yes, sir. Very nice. Aur Anshul, tell me about your latest development. Kya chal raha hai? Just focusing upon seminars more and more. So, chalo sa planning hai. Okay. Plan kar rahe hain. Ek hum plan karte hain Rohit. रोहित जी, हम प्लान करते हैं. आई कैन नॉट से द डेट. एक सेंसिटिव बुलाए जाएंगे लोगों को. होगा इंडिया में, इंडिया में मेरे ख्याल से. आई एम सॉरी सर, बट आई कैन नॉट हियर एनीथिंग. Shishir, can you hear me now? Shishir is... Nahi, Gaurav ji, jo aapne last ka zara repeat karenge, wo kisi ko bhi nahi sun raha hai kya session ki baat kar rahe hain. Yes, sir. Anyways, logo ko aaj aap log chahte hain next path life regression pe. Sir, we couldn't hear anything, I suppose. What you said, the sentence. Let's do it. Next Sunday, we'll discuss meditation and hypnosis, which is also featured in dealing with clients and helping them. Okay, Rohit ji. Hypnosis se main aaunga agle session mein. से निकलवा सकते हैं क्लाइंट के मुंह से या स्पिरिट के मुंह से. जब हम यूपी सेशन जिससे
स्पिरिट्स यार कोशिश करते हैं एंड बेसिक यूज ऑफ हिप्नोसिस एंड एनएलपी. हिप्नोसिस में कई बार आपको प्रोग्रेसिव मेथड यूज करना पड़ता है कि क्लाइंट को रिलैक्स करा के करना पड़े. एनएलपी में आप डायरेक्ट वर्ड बात करते करते आप लोगों को मतलब एक तरह से उनका माइंड को आप अपना सजेशन डाल सकते हैं कॉन्शियस माइंड में. जैसे मैं कभी आपसे बोलूँ कि आपने कभी खट्टा नींबू खाया है तो ये सुनते ही आपके मुंह में पानी आ गया होगा. तो कई वर्ड्स हैं जो हमें अफेक्ट करते हैं फिजियोलॉजिकली एंड हमारे फिजिक्स पे हमारे टेस्ट बर्ड्स पे या हमारे सेंसेस पे अफेक्ट करते हैं. जैसे नींबू हुआ खट्टा नींबू, तो इसके बारे में भी जानेंगे हम नेक्स्ट सेशन में. Yes, सिंगल क्वेश्चन, ये रिक्वेस्ट एन तो नंबर मैंने आपको भेज दी है. एन इज बिकॉज मेरी हमेशा कोई भी काउंट नहीं रहता है, बढ़ती रहती है मेरी रिक्वेस्ट, इसके लिए मैंने एन नंबर दिया है. मैं ये कह रहा था कि हाउ इज एनएलपी डिफरेंट फ्रॉम ईएफटी जो अपनी इमोशनल फ्रीडम टेक्निक है. हाँ. तो see, समझ गए होंगे. मैं बोलूंगा बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है बट एनएलपी में कई सारे फेजेस हैं. और एनएलपी समझ लीजिए एक मॉडर्न है आपका मॉडर्न चीज है और काफी सिंपल वे में इसको अप्रोच किया जा सकता है. बहुत ज्यादा आपको साइकोलॉजी को जानने की जरूरत नहीं है. बस इट्स ऑल अबाउट द पैटर्न ऑफ व्हाट यू स्पीक एंड इम्बेडिंग योर कमांड्स इन योर लैंग्वेज. तो जैसे मैं किसी को बोलना चाहता हूँ कि अपने नाक खुजला दे, वो तो मैं ऐसी सेंटेंस बना के फ्रेम करूंगा जिसमें स्क्रैच योर नोज तीनों वर्ड अलग अलग हो लेकिन दिमाग में बस एक ही सजेशन जाए, स्क्रैच योर नोज. बोले मैं कुछ एकदम बस ऐसे सुना दूँ. एनएलपी कैन ऑल्सो बी यूज इन रिटन फॉर्मेट. बेसिकली जितने एड्स आते हैं टीवी पे दे वेरी वेल फॉलो एनएलपी. जो एड्स बनाते हैं, टैगलाइन बनाते हैं जो हमारे दिमाग में चढ़ जाता है, तो दीज आर बेसिकली प्रोडक्ट्स ऑफ एनएलपी. एंड जैसे कुछ भी हुआ, आपको बोलना हो कि किसी को अंदाज़ा दिलाना हो कि आपके कान में खुजली हो रही है, तो आप डायरेक्ट नहीं बोलेंगे आपके कान में खुजली हो रही है. मैं घुमा फिरा के बोलूँगा आपका कान जो है उसमें. और जब बोलता हूँ मैं, तब जिस चीज़ को डालना है सजेशन फोर्स के साथ अनकॉन्शियस माइंड में, उस वर्ड पर ज़्यादा जोर डालूंगा मैं. आपके कान में बहुत सारी चीज़ें हैं जो लेकिन खुजली हो रही है, तो दो वर्ड ब्रेन खड़ाक से ये करेगा कान में खुजली. इस टाइप से चीजों को आप डालते हैं अनकॉन्शियस माइंड में सजेशंस. तो एनएलपी इज बेसिकली एन इजी मेथड जो शायद सबको समझ में आ गया. ओके, ये चीज है. और आप जो बताते थे इमोशनल्स के बारे में, इमोशनल क्रिएटिव व्हाट राइटिंग, इमोशनल फ्रीडम टेक्निक ईएफटी, राइट, इमोशनल फ्रीडम टेक्निक, तो वो आपने सीखा हुआ है? सीखा तो मैंने बहुत कुछ होता है लेकिन. तो हम आपसे उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे अगले बार. आपसे भी सीखेंगे. नहीं, दिस इज सिमिलर टू व्हाट आप बोल रहे थे एनएलपी का, उसमें भी बस ऐसे फ्रेजेस रहते हैं. ओके, ठीक है. और उसमें कुछ एक हल्के से प्रेशर पॉइंट्स रहते जो अपनी बॉडी पे, वी नीड टू टैप दोज, और वो फ्रेजेस हम लोग बोलते हैं. तो व्हेन वी टैप दोज पॉइंट्स, तो ब्रेन जल्दी उन वर्ड्स को कैप्चर करता है. जी, बस ऐसा ही है, ज्यादा कुछ नहीं है. एक्चुअली देखा जाए तो एवरीथिंग इज वन, बस उसमें से थोड़ा इधर निकल गया, थोड़ा उधर निकल गया. बिल्कुल बिल्कुल. तो ये भी सीखेंगे बिकॉज एक्सोर्सिज्म में मेरे ख्याल से मोस्टली ईएफटी काम आता है. एंड प्रेशर पॉइंट्स काफी काम आते हैं. काफी जी. तो वही चीज है, तो वो भी हम आपसे सीखना चाहेंगे बिकॉज मुझे भी इंटरेस्ट है और मैं और सीखना चाहूंगा आपसे. टाइप सबको ही सीखना चाहेंगे, निखिल जी भी. डेफिनेटली 100% पहले मैं सीख लूं फिर से. गुड. तो वन मोर थिंग, प्लीज कंप्लीट है रोहित सर. नहीं नहीं, मैं आप गौरव जी से बता रहा था. नहीं, ही इज वर्किंग ऑन, आप लोगों को बस एक सरप्राइज का एक वो दे दूं, वो बताने तो वही वाले थे
लेकिन मुझे अभी पेट पे थोड़ा बदहजमी हो रही है तो निकल रहा है वो. तो गौरव जी इज वर्किंग ऑन अ वेरी एक्सीलेंट वीडियो, वीडियो नहीं ऑडियो, सॉरी एक ऑडियो सेशन है. इज वर्किंग ऑन इट एंड बहुत जल्दी वो शेयर करेंगे हमारे साथ. एंड आई थिंक दैट वुड बी वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स व्हाट ओनली आईपीएस वुड हैव, कीपिंग इन माइंड आवर ओन टीम. बस वो अभी वो करेंगे तो देखा जाएगा वो क्या चीज है. So wait for it, fingers crossed. So one more thing which I would like to learn, sir, spirit possession ka jo resolving hai, that in a more efficient way, how can we do it, sir? अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखो, बस निकल जाता है सामने. बिल्कुल सही बोला, बिल्कुल सही बोला. सर इसमें सबसे सबसे कम एक्सपीरियंस है मेरे को इसके अंदर स्पिरिट पोजीशन में. ओके ओके, तो आई वांट टू एक्सेल दिस दिस फील्ड. नहीं, अपने आप से जब जिस हिसाब से हम अपने विल को स्ट्रांग करके अपनी कुछ जैसे हैबिट्स रहती हैं, लेट इट बी स्मोकिंग और कुछ एक्सेसिव ड्रिंकिंग या कुछ भी, जो हम अपनी विल पावर को स्ट्रांग करके उस चीज को छोड़ते हैं, सिमिलरली उस तरह के विल पावर हम अपने में रखे स्पिरिट्स को जो सामने है उनको हम निकाल देते हैं. और एग्जॉस्टेशन में कुछ नहीं है. द मंत्रास विच आर यूज्ड, दीज आर बेसिकली जैसे गौरव जी ने कहा था, टू ब्रिंग इन अ बिलीफ सिस्टम इन द पर्सन जो सामने है. जो exactly. सामने वाले के कान में हम एक मंत्र बोलते हैं, उसका बिलीफ सिस्टम एक थोड़ा सा स्ट्रांग होता है. हाँ यार, इस बंदे को कुछ आता है, ठीक है, तो उसके अंदर से एक हंच आती है, ये चीज बाहर निकल रही है और कोई ज्यादा बड़ी ये चीज नहीं है. तो बस अपना बिलीफ सिस्टम स्ट्रांग रखो. थैंक यू सर, थैंक्स अ लॉट सर, मोस्ट वेलकम. वी आर नाउ ऑफिशियली एंडिंग दिस लाइव सेशन व्हिच इज गोइंग ऑनलाइन नाउ, सो वी विल मीट यू नेक्स्ट वीक इन अनदर सेशन. Thank you so much. Have Thank you so much. Thank you, sir. Thank you. For your psychological, having you having psychological issues, but we have to guide them in such a way that they realize what they are doing wrong, and they need to dynamic as a dynamic way. They have to change their life way. Currently, whatever they are doing, what their belief system is there. That they have to change their belief system and they have to look on another directions in another way what they are doing. And I have seen that most of the people, when they go through the process of what they are telling them to do it, they do and they themselves telling that yeah, we are finding some changes in our life. And many times this psychology even work with us also in our day to day life. And we ourselves, we are creating our own psychologies to believe something. And the main thing is that how we learn, we modify it, you know, looking in another way. So counseling is a part, I see, is a very good thing to deal with such cases. And I see most of the cases are dealt very well with the counseling. Very nice. Rohit, whenever you get a client or whenever you meet a client, can you tell me, do you screen the client properly throughout your case? Or throughout your investigation, do you screen your client? To be very frank, I don't screen the client. I screen the problem, and if the problem is genuine, I screen the solution. Very nice. Because it would just be a waste of our energy screening the client from birth till date. Mm-hmm. It would be better if we pinpoint to the exact. For me, they are the part of our life to help them. Very nice. Shishi, I would like to learn from you, what kind of clients do you meet every day? Not even paranormal field, but as a journalist, what kind of clients you meet every day, and do you read their psychology? Yeah, I couldn't get you. Hello, Shishi, a bit loud. Hello,
Yeah, Shishir. Yeah, can you hear me? Yes. Yeah, I didn't get your question. You meet clients every day in your journalism field and as well as para. Right. Do you time? Do you? Do you read a client's psychology when they come to you anytime? Yes, that is actually very important. Both in journalism as well as paranormal. When we say client, the client are actually opportunities. Let us term it very well as opportunities, right? For in journalism, they are an opportunity to grab something from the inside, like what is the news. The same thing is, you can apply the same principle in paranormal field also. I take them as an opportunity, of course, to research as well as an opportunity to know that what is the think process of this person. Because once I grab that opportunity, understanding what is this person thinking, what is his background, half the problem of his paranormal thing is solved all by itself. I know, acha. Now this person is doing this. So of course, psychology is really important. Very nice, Shishir. I'll give a clap for you. Basically, client for us is a learning opportunity and opportunity for so many things. In the field of paranormal research, when a client comes to us, they are our learning opportunity. Because with every case, we learn something. With every client, we either learn about the human nature, we learn about the thought process, or we learn about the paranormal phenomena. And its reality and its effect on human beings. So IPS is an organization, what we are trying to do. We are just not into helping clients and we are just not into helping spirits. We are into something that is meant to study the human condition. Whatever research is done in this world is to benefit the humanity and improve the human condition. So with every case, we learn more about human condition. We learn more about paranormal things, whether they're real. Are we going very close to the real paranormal phenomena or we are moving far away from that? So every client is a learning opportunity for us. So Nikhilji, usually what kind of clients do you deal with? Are they do they have psychological issues or they are genuine people with genuine paranormal problems or, you know, assorted cases, mix of all? Your mic is on mute again, I believe. Sorry, a lot of sound is coming behind me. Most of the cases which we are seeing is psychological cases. People believe in what they are thinking. And most of the things what we do is we do counseling. And with the counseling, then people is building their confidence. Whether it is paranormal or whatever it is exists, they can reduce all the things which they are having. Psychologically, you cannot say that person, tell the person that you are safe. And Shishi also is a journalist and he must be meeting his clients every day, especially Rohit ji and Nikhil ji who are into IT field. And Rajesh ji to time se lagbhag mere khayal se wo har ghante baat karte hain to unke paas hi phone aate mere jitne aate hain to client aapki nazar mein kya hai main individually sabse ek karke janna chahunga what is a client for you Anshul I will start from you so for me client is a project which I have to complete it properly I have to deal with it properly I have to understand all the problems, all the pros and all the cons, which I'm supposed to understand, and work it upon properly. For me, okay. It's a project. All right. Very nice, Anshul. Nikhilji, since you are so experienced in dealing with clients, so what is the client for you, basically? I cannot hear you. Mike, aapka muted hai. Now you can hear me? Yeah. Actually, I don't mute. I agree with Anshul what he said.
and I'm with him. About this, I like to say that not everyone is running after the money to help the people. Our main motto is to serve the society for the better needs. And the main thing what I see in IPS is that most of these are research work. We are doing research and we are helping the people to give them proper direction. So clients, basically you can say that yeah, they are the people who are helping us to know better about them, and we have to do all the time new things over there. I will provide the link there. So our video is live now. Hello all, welcome to Indian Paranormal Society's first session, online session, that is on client counseling. How are you all doing? Very well, sir. Thank you. So indeed. Excellent, thank you. Welcome. Good. Hi Nikhil, your daughter is cute. Yeah. So today is 27 January 2013 at 7:25 p.m. We are going to start a session which is on counseling and coaching of clients. So I know we are all experienced meeting our clients and excuse me. Okay. Let the children finish their talk. Okay, we're back in. Sorry for the interruption. तो हम सब एक्सपीरियंस हैं क्लाइंट से मिल चुके हैं हम कहीं ना कहीं इन्वेस्टिगेशन के दौरान या अपने काम के दौरान अगर आप कोई सॉफ्टवेयर बिजनेस करते हैं तो उसमें भी आपके क्लाइंट्स होते होंगे अगर कोई आप कहीं भी काम करते हो तो क्लाइंट से तो आप हमेशा मिलते होंगे एवरी डे राइट सुष्मिता